الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد ذو العفو الواسع والعقاب الشديد من هداه فهو سعيد السديد ومن أضله فهو البعيد التريد يعلم ما ظهر وما بطن وما خفي وما علن الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين سيد العرب والعجم سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محبت سے مل کر پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين اللہ کی حمد و ثنا نبی کریم صاحب الصد تقریب علیہ الصلاة والتسلیم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ اجلال و ادب کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے۔ عزیزان گرامی رفیقان ملت، یہ اللہ رب العالمین کا بے حد و قیاس ہم پر کرم و فضل ہے کہ اس نے اپنے محبوب کے محبوب حضور سید غوث اعظم قدس سر العزیز کے ذکر پاک کے لیے اور آپ کے مناقب عالیہ کو ذکر کرنے کے لیے ہم تمام کو یہاں پر حاضری کا شرف بخشا۔ دعا کیجیے اللہ رب العالمین اپنے اس محبوب سرکار غوث اعظم قدس سر العزیز کی بارگاہ میں ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں مستجاب و مقبول فرمائے، اور کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین دنیا میں بھی اور کل قیامت میں بھی حضور سید غوث اعظم قدس سرہ العزیز کے کمالات سے اور آپ کی عظمتوں کے چشمے سے اللہ رب العالمین ہمیں سیراب فرمائے۔ حضرات گرامی، حضور سید غوث اعظم قدس سرہ العزیز کی جو شخصیت ہے اور آپ کا جو مرتبہ و مقام ہے، مجھ جیسا ہیج مدہ ہرگز اس بات کی وقت و حیثیت نہیں رکھتا، اور نہ مجھ جیسا نا اہل اور بیکار شخص اس بات کی ہمت رکھتا ہے کہ آپ کے مرتبہ عالیہ پر کسی سلسلے میں کوئی گفتگو کر سکے، لیکن آپ نے جو خود اپنے بارے میں ارشاد فرمایا ہے اور اجلہ محققین اور مورخین نے جو آپ سے سنا، اس کو سندن سندن آپ سے جو لیا اور اخذ کیا اور اپنی مضبوط کتابوں کے اندر، اپنی مسلم کتابوں کے اندر اس کو جمع کیا، وہ شخصیات بھی جنہوں نے آپ سے فیض حاصل کیا اور جن سے آپ کا تذکرہ آگے کی جانب بڑھا، وہ شخصیات بھی تاریخ اسلام کے اندر ایک بہت بنیادی حیثیت رکھتی ہیں، اور جن کتابوں کو آپ کی جانب نسبت حاصل ہوئی، جو خود آپ کی تصنیف کردہ کتابیں تھیں، جو خود آپ کے فرمودات تھے، جو خود آپ کی تحقیق تھی، اور پھر دوسرا کہ جو آپ کی سیرت پاک پر ان اجلہ اور مسلم علماء نے جو گفتگو فرمائی اور آپ کی سیرت کو منضبط کیا، جمع کیا، تو وہ کتابیں بھی تاریخ اور سیرت کی دنیا کے اندر بڑی بے نظیر اور بے مثال رہی ہے۔ اولیاء کاملین کے دربار کے اندر کسی کو یہ شرف حاصل نہیں ہوا جو شرف میرے غوث اعظم قدس سر العزیز کو حاصل ہوا ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو زندگی کے ہر شعبوں میں
और फजीलत की हर जहत के अंदर यकता और मुनफरिद बनाया है। यह बात सिर्फ मुरीद होने के हवाले से नहीं है बल्कि अपने और गैर दोनों इस बात को कबूल करते हैं कि जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, मेरे जुमलों पर गौर कीजिएगा, कि जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी के इत्तबा और इताअत में जो फजीलत की जहतें होती हैं, जाविये होती हैं, कोई एक जहत से मुनव्वर होता है, कोई दूसरी जहत से मुनव्वर होता है, लेकिन जो फजीलत की जहत में हुजूर की इत्तबा और आपकी इताअत में हर जहत से गोया के मुनव्वर हुआ और आपकी जहत से मुनव्वर होने के बाद सिफत अल कदीर का मिज़दाक हुआ, वो हुजूर सैयद गौसे आजम है। और इस पर आज नहीं, अजिल्ला उलमा ने इस बात को गुफ्तगू में लिया और सरसरी अंदाज में नहीं, बड़ी तहकीक के साथ, बड़े शौक के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़े इस्तेदलाल के साथ, बड़े यकीन के साथ और आने वाली उम्मतों के दिलों के अंदर बारगाह गौसियत और मनसब गौसियत और बिलखसूस ज़ात गौसे आजम की मोहब्बत को वदियत करने के लिए और आपसे इस्तिफादा फैज हासिल करने की जस्तजू उनके अंदर पैदा करने के लिए इन तमाम उलमा ने बड़ा एहतमाम फरमाया है। मैंने गुज़िश्ता साल से पहले भी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें यह शर्फ अता फरमाया कि हमने हुज़ूर सैयद गौसे आजम पर मुख्तलिफ उनवान से जो बुजुर्गों ने लिखा है वो हमारी कोई तहकीक नहीं थी, ना मुझ जैसे हकीर आदमी की यह जरूरत है कि आपके मकाम पर मैं कुछ गुफ्तगू कर सकूं, लेकिन जो बुजुर्गों ने आपके मकाम को समझा, समझने से मुराद जो आपने अपनी मारिफत उन्हें अता फरमाई और उन्होंने जिन बातों को नकल फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह वो सीरीज भी आप देख सकते हैं। क्योंकि वक्त आज बहुत मुख्तसर है इसलिए मैं सिर्फ उस उनवान को गिनवाता हूं और आज एक खास टॉपिक आपके सामने रखना चाह रहा हूं, इसलिए मैं पहले उस तमहीद को पेश कर दूं कि तारीख के हवाले से जो मैंने अर्ज किया कि हुजूर की इत्तबा और हुजूर की फरमान बरदारी में ही अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से इनामात मिलते हैं और फजीलतें मिलती हैं, शर्फ मिलता है, मकाम मिलता है। और फिर आप खुद फरमाते हैं, गौसे आजम का तो मर्तबा और मकाम इतना है कि आप खुद इरशाद फरमाते अपने मुरीद से कि इन फलसफों से जो मैं तुझे दे रहा हूं इस पर तू अमल कर ले तो तू ऐसे हो जाएगा जैसे मरने के बाद जन्नती जन्नत में जाकर हो जाता है। तो पूछा मुरीदों ने कि हुजूर वो जन्नती जन्नत में जाकर कैसे हो जाता है, तो आपने इरशाद फरमाया जन्नती जन्नत में जाकर ऐसा हो जाता है कि वो जो सोचता है अल्लाह ताला फरमाता है, वो जो चाहता है खुदा उसे अता फरमा देता है, उसे मौत दूर दूर तक नहीं होती है। तो आप अंदाजा लगाइए हुजूर सैयद गौसे आजम के नालायन पाक उठाने वाले दुनिया में रहकर जन्नतियों की सिफत से मुत्तसिफ हो जाते हैं, तो मेरे गौसे आजम को अल्लाह ने रूहानियत में कैसी परवाज अता फरमाई होगी। और मैं फिर अर्ज कर दूं, मेरी ये वीडियो भी रिकॉर्ड हो रही है, ये नेट पर भी जा रहा है, मेरे सुनने वाले इस बात को समझ लें कि इस बात मैं महज मुबालगे से नहीं कह रहा, ये उन किताबों का हवाला है और यह उन किताबों के अंदर मौजूद है जिसको सिर्फ ताकीद के लिए पेश कर दूं ताकि ईमान के लिए सबसे बड़े खतरे की चीज जो है वो शक होती है, शक दूर हो जाए। हुजूर गौसे आजम वो अजीम शख्सियत है कि इन बातों को इब्ने तैमिया ने भी कबूल किया है, इन बातों को अबुल हसन नदवी ने भी कबूल किया है, इन बातों को थानवी गंगोही जितने गोया के इस दौर में बजाहिर ऐसे नजर आते हैं कि जनाब जो औलिया की अजमतों के मियार को गिराने के पीछे लगे हुए हैं, मैं कहता हूं बड़े बड़े वलियों पर जरा हुई है, मुझ जैसा नाकिस तालिब इल्म, मैंने चंद किताबें देखी हैं, बड़े बड़े वलियों की सीरत पर जरा हुई है और जरा से मुराद उनकी बात जात से मुतल्लिक जरा हुई है कि आपने लफ्ज क्यों कहा, आपको यूं कहना चाहिए था, तो आपकी जात से मुतल्लिक भी बाज अजिल्ला औलिया की जात पर भी जरा हुई है और उनसे जो करामात, उनसे जो तारीख, उनसे जो सिलसिला आगे बढ़ा है उस पर भी बहस हुई है। लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम, तहकीक के हवाले से बात अर्ज करूं, अगर हुजूर की उम्मत में बाद सहाबा जिसकी जात और जिसकी सीरत बेगुबार और मुनफरिद रही है वो हुजूर सैयद गौसे आजम रज़ी अल्लाह कि जिसकी जात पर भी किसी को तनकीद की जरूरत नहीं हुई है और जो आपकी रिवायात और आपका जो सिलसिला आगे उम्मत तक पहुंचा है और जो उलमा ने जिस अहतमाम के साथ पहुंचा है उन वाकयों पर भी जिरा नहीं हुई है और गोया के उन सिलसिलों पर भी जिरा नहीं हुई है। और इसको बस इस अल्फाज में मैं कह देना चाहता हूं, समझदार के लिए इशारा काफी है, जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बज़्म अंबिया के अंदर यकताई मुस्तफा को अता फरमाई है, हर कमाल के एतबार से, हर खिसाल के एतबार से, हर अजमत के एतबार से, बस यूं समझ लीजिए कि हुजूर की उम्मत में बाद सहाबा औलिया की जमात में हुजूर का यह मौजज़ा अगर किसी को मिला है तो मेरे पीराने पीर बगदाद के पीर गौसे आजम को मिला है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वरदाहु अन्ना, कि आप औलिया की जमात में यकता ऐसे नजर आते हैं
बिला तशबीह आप यूं समझ लीजिए दर्जों के फर्क के साथ कि जिस तरह के बज़्म अंबिया में यकता मुस्तफा नजर आते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप देखिए कि मजारात के हवाले से दिगर अंबिया के जो मजारात हैं उनमें कोई कती कौल नहीं है। एक मजार चार जगह पर नजर आता है, एक मजार तीन जगह पर नजर आता है। अंबिया में सिर्फ मेरे आका का मजार मुकद्दस है जिसको कती तौर पर मुसल्लम तौर पर कहा जाता है कि गुंबद-ए-खजरा से तले जो शख्सियत और जो जात बाबरकात जलवगर है सैयदी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वही आपका मजार मुकद्दस है जो खातमुन नबीयीन है, मोहम्मद रसूलुल्लाह है, अल्लाह के प्यारे महबूब है। तो बज़्म अंबिया में अपने वजूद को जाहिर करने में जिस तरह हुजूर अली सलातुस्सलाम की मजार मुकद्दस अपने मौजे को जाहिर करती है, इसी तरह दरबार विलायत के अंदर आप देखें हर वली की कबूर और आस्थाने पर एतराज होता है, लेकिन हुजूर सैयद गौसे आजम का मदफन पाक बगदाद जो है आपके तुर्बत मुकद्दस से मुतल्लिक कोई दूसरी राय आपको तारीख के अंदर नहीं मिलेगी। एक बात, इसी तरह जिस तरह के तमाम बज़्म अंबिया के अंदर दिगर अंबिया के चंद चीजों को जमा किया गया, चंद फजाइल को जिक्र किया गया, हालात जिंदगी किरदार के चंद गोशों को बयान किया गया, लेकिन बज़्म अंबिया के अंदर जमात अंबिया के अंदर जिसकी सीरत को मिनो आन नकल किया गया है वो मेरे और आपके आका जनाब खातमुन नबीयीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गिरामी है। इसी तरह बाद सहाबा औलिया के अंदर ख्वाजा साहब जैसी शख्सियत को आप देखें कि उनकी शख्सियत को मिन वान नकल नहीं किया गया, बड़े बड़े जिल्ला को आप देखें उनकी शख्सियत के बाज गोशे नकल किए गए हैं। हुजूर का मौजज़ा जो अपनी उम्मत में जिसके ऊपर आकर खिलता है और जिसकी सीरत दरबार औलिया में मिन वान नकल की जाती है, यह सेहरा भी हुजूर गौसे आजम के सर आता है। तो यह हुजूर गौसे आजम की इनफरादियत के वो तमाम शोबे हैं मेरे दोस्तों कि जिसको देखकर इंसान की अकल दंग रह जाती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको क्या मर्तबा और मकाम अता फरमाया है। अगर मैं इस तरफ आ जाऊं कि आपको सरकार अलैहिस्सलाम की जिंदगी मुबारक से कितनी मुमासिलत और फैज मिला है तो ये बड़ा एक तवील मौजू हो जाएगा और फिर तकरीर दूसरी जानिब चले जाएगी, लेकिन मैं यह बात अर्ज करना चाहता हूं कि दरबार औलिया में जो आपके पीराने पीर कहा गया है तो बस यूं समझ लीजिए कि सैयदी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ्यूज बरकात अपनी उम्मत में बाद सहाबा औलिया में इस कदर मुनकसिम नहीं हुए हैं जो सिर्फ तन्हा शेख अब्दुल कादिर जिलानी खुद्दस सिर्रहु नूरानी की जात के अंदर मुश्तमे हो गए हैं। ये हुजूर सैयद गौसे आजम का आपकी सीरत के हवाले से, आपकी करामत के हवाले से, आपके फजाइल के हवाले से, आपकी अपनी जात के हवाले से, आपके वजूद के हवाले से। और कह देना चाहता हूं यहां पर मैं कि आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुजूर अलैहिस्सलाम के सिफात जाहिरी और बातनी का ऐसा मजहर कामिल बनाया है कि आपके सिफात जाहिरी और बातनी के मजाहिर में सहाबाए किराम हैं। फिर हम देखते हैं कि हजरत इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला नजर आते हैं, लेकिन देखिए कि हुजूर गौसे आजम की जिंदगी को देखिए और इमाम हुसैन की जिंदगी को देखिए। मैंने इस पर तफसीली खिताबात किए कि आप हैं इमाम हसन की औलाद, लेकिन आला हजरत फाजिल बरेलवी इस बात को जिक्र करते हैं कि नबवी मी अलवी फसल बतूली गुलशन हसनी फूल हुसैनी है महकना तेरा। तो आखिर सिर्फ ये वजने शहरी है कि आपने वजने शहरी के लिए लफ्ज हुसैन को और नून साकिर मा कबल या की इस रदीफ को लेकर आए हैं, ये बात भी वाकई में है, जबकि आप औलाद हैं हुजूर गौसे आजम औलाद हैं हजरत इमाम हसन की, लेकिन आपको यह कहा जा रहा है कि महकना हुसैनी खुशबू आपके अंदर मौजूद है कि हसनी फूल हुसैनी है महकना तेरा। तो मैं कहता हूं करबला के वाकये को एक तरफ रखें और बगदाद की जुद्दोजहद को एक रखें, आला हजरत ने उसी नक्शे को पूरे तौर पर खींचा है और उसी तौर को बयान फरमाया है। यकीनन आप हसनी फूल तो हैं उस सखावत के एतबार से, हिल्म बुर्दबारी के एतबार से हसनी फूल है, लेकिन जब आप जाहिर हुए हैं बगदाद की सरजमीन पर तो जिस तरह करबला की सरजमीन पर हुसैन ने अपने किरदार के जरिए नाना के दीन को बचाया है, इसी तरह हजरत गौसे आजम के अंदर वो दीन के मजाही नजर आती है कि आपके अंदर तवक्कुल भी है, हिल्म भी है, लेकिन जिस बुर्दबारी और जुर्रत के साथ बगदाद में रहकर अपने नाना की सुन्नत को आपने महफूज किया है, यह बिल्कुल वही तरीक है कि जो मदीने से निकलकर करबला जाने वाले इमाम हुसैन का है। यहां पर उस शाख ने यह बात एक और जिक्र की है, बड़ी प्यारी बात की है, इरशाद फरमाते हैं कि इमाम हुसैन का मदीने से निकलकर करबला जाना है और गौसे आजम का रजी अल्लाह तआला अन्हु वर्दाहुन्ना का बगदाद से अपने घर गिलान से निकलकर बगदाद आना है, इसमें क्या मुमासिलत है। फरमाया दोनों ने सफर किया है, फरमाया सफर उस इफ्तिबा की हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की खिदमत का एक रोशन सबक सामने होता है कि इमाम हुसैन अपने घर से निकलकर करबला आते हैं खवास की तरबियत के लिए और हजरत गौसे आजम गिलान से निकलकर बगदाद आते हैं अवाम की तरबियत के लिए।
इस सफर को आप देखते हैं। तो यह औलिया कामिलीन की जिंदगी मुबारका के अंदर ये तमाम मकामात मौजूद हैं। और जिमनन में गौसे आजम के तरबियत याफ्ता ख्वाजा साहब की भी बात बता देना चाहता हूं, वो ये है कि किसी आशिक ने सवाल किया अपने पीर और मुर्शिद से कि बताइए कि हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज की तो करामत में हमने ये देखी है कि जब कुफार ने आपको अजमेर की सरजमीन पर अनासागर उस तालाब से पानी लेने नहीं दिया और मना किया, तो आपने ये करामत का इजहार फरमाया कि अपना एक कूजा दिया जिसमें आप वजू के पानी जमा करते थे, और फरमाया कि जाओ उनसे कहो कि चलो तुम ये पानी तो नहीं दे रहे, कम से कम एक कूजा पानी तो दे दो, अगर वो उस पर राजी हो जाए तो एक किनारे पर रख देना। अब तमाम तवातुर के साथ हजरत ख्वाजा साहब की करामत मशहूर है कि वो कूजा लाया गया, आपके मुरीद कामिल और सादिक और वासिक पहुंचे और उन्होंने उनसे कहा कि चलो तुम बाकी जो लोग हैं मुरीदीन हैं उनको तुम गोया के वजू करने नहीं दे रहे, उनको तहारत हासिल करने नहीं दे रहे, लेकिन कम से कम ये एक कूजा पानी तो तुम हमें दे दोगे। उन्होंने मशवरा किया कि एक कूजे पानी से क्या होता है। हुजूर सैयद ख्वाजा गरीब नवाज कुद्दस सिर्रहुल अजीज के उस मुरीद ने आपके हाथ लगा हुआ कूजे को जब एक किनारे पर रखा, अना सागर के किनारे पर रखा, पूरा तालाब उस दरिया, पूरा दरिया जो था, पूरा तालाब जो था उस कूजे के अंदर जमा हो गया। यहां पर किसी एक मुरीद सादिक ने अपने पीर से पूछा कि हुजूर गौसे आजम को हम देखते हैं और ख्वाजा साहब को देखते हैं, तो आपकी करामात ऐसी है कि आपने सिर्फ कूजा दरिया के किनारे पर रखा तो सारा दरिया उस कूजे के अंदर आ गया। तो इमाम हुसैन तो आपके जद्द करीम है और आपके जद्द आला है, और आप बुजुर्गों को जो करामतें और जो मकाम मिल रहा है यह हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन ही से मिल रहा है, तो यह क्या बात है कि अगर औलाद के पास इतनी ताकत है कि एक कूजा दरिया पर रख दें तो सारा दरिया एक ही कूजे के अंदर आ जाए, लेकिन जो जद्द करीम है उनसे नहर फरात दूर रहती है और वह नहर फरात को अपने कदमों में नहीं बुलाते और नहर फरात को अपने पास नहीं बुलाते, ये क्या वजह है। तो वहां पर पीर मुर्शिद ने बड़ी प्यारी बात इशारा फरमाई, फरमाया कि नहर फरात को हुसैन ने अपने पास न बुलाया और हजरत ख्वाजा गरीबुल नवाज ने अपनी करामत के जरिए सारे दरिया को एक कूजे के अंदर जमा कर दिया। फरमाया काम एक ही है लेकिन समझने के अंदर बड़ा वासिक फर्क है, और वो ये क्या है। इरशाद फरमाते बात दरअसल ये है कि इमाम हुसैन का सामना जो हुआ था वो बजाहिर कलमा गो मुसलमानों से हुआ था, तो वहां पर नाना की तालीम को वो बता रहे थे, और हजरत ख्वाजा गरीबुल नवाज का सामना दीन के दुश्मन और कुफार से हो रहा था, वो नाना की ताकत का इजहार फरमा रहे। तो हजरत इमाम हुसैन ने नाना की तालीम बताई कि जुल्म मुश्किलात मसाइब आ जाए सब्र के दामन को हाथ से न छोड़ना, और ख्वाजा गरीबुल नवाज का मुकाबला जो हुआ था वो दीन के दुश्मन और कुफारों से हुआ था, तो वहां पर वो अपने नाना की ताकत बता रहे थे कि देखो मैं उनकी औलाद में से हूं, अगर मैं एक कूजा लाकर दरिया के किनारे पर रख देता हूं सारा दरिया इस कूजे के अंदर आ जाता है, तो अंदाजा लगाओ मेरे नाना हुजूर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत इमाम हुसैन और हसन की क्या शान होगी। तो ये बात की सारी चीजें जो दोस्तों चलती हैं ये करामात के एतबार से, ये नबी का फैज होता है, ये नबी का फैज होता है जो आगे चलकर चलता है। तो हुजूर सैयद गौसे आजम कुद्दस सिर्रहुल अजीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जाते मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर उस शोबे से बहरमंद फरमाया है जो औलिया की जमात के अंदर किसी और को नसीब ना हुआ। इसीलिए आप ही को यह शर्फ मिला जो बाहियतुल असरार शरीफ में अल्लामा नूरुद्दीन शतनौफी अलैहि रहमत, बात चल गई है तो आप देखिए, मैं जिम्मन इस बात को जिक्र करता हूं इसलिए कि आगे हवाले उसके आएंगे। अल्लामा नूरुद्दीन शतनौफी अलैहि रहमत तहकीक की दुनिया के अंदर, तालीफ की दुनिया के अंदर, और वो आइमा जो जिराह तादील का काम करते हैं एक एक शख्सियत को परखने के लिए, उसकी अच्छाई और खूबियों को और उसकी बुराई और नक्स को जाहिर करने के लिए बड़ी जस्तजू बारीक बीनी से काम लेते हैं कि कहीं ऐसा ना हो जाए। उलमा का एक शोबा है जो असमार रिजाल पर काम करता है, वो उलमा की फील्ड इतनी हसास है कि वो शख्स जो इस्लाम में मशहूर हो रहा हो या उसने कोई बड़ी बात कर दी हो या उससे दीन का बहुत बड़ा कोई काम हो रहा हो या फिर वो दीनी लोगों के दरमियान बड़ा मशहूर और मारूफ हो रहा हो या फिर वो किसी दीनी शोबे में खिदमत कर रहा हो, तो फिर ये उलमा की जिम्मेदारियां अब उनको तैयार करती है, बरंगेख्ता करती है, ये खड़े हो जाते हैं शख्सियत के ऊपर कि जनाब जो दीन में आकर इतना बड़ा काम करने की कोशिश कर रहा है, किसी शख्सियत पर तबसरा करने की कोशिश कर रहा है, दीन के किसी शोबे की तावील और तफसीर करने की कोशिश कर रहा है, तो पहले देखे तो सही है शख्स की खुद हैसियत क्या है। तो ये उलमा की पूरी टीम उस बंदे की तहकीक में लग जाती है और उसके पीछे लग जाती है, क्योंकि गलत बात, गलत आदमी, अगर गलत बात आगे उम्मत तक पहुंच गई तो बहुत बड़ी गुमराही लाजिम आएगी, और गलत आदमी अगले लोगों के सामने मशहूर और पीर बन गया तब भी बहुत बड़ी खराबी लाजिम आएगी। तो लिहाजा ये वो अलमा जो शख्सियत पर जिराह तादील करते हैं, इनकी जिम्मेदारी सिर्फ ये होती है कि जनाब कोई शख्स उभरा
और वो दीन में कुरान की तफसीर लिख रहा है, हदीस लिख रहा है, या जनाब हदीस पर कोई काम कर रहा है, अलगर्ज दीन के किसी शोबे पर वो आकर कोई तहकीक का काम कर रहा है, तो इन उलमा की जिम्मेदारियां बरंगेख्ता हो जाती, तैयार हो जाती है और ये मुकम्मल मुस्तैद हो जाते हैं कि देखो तो सही दीन के लिए कलम किसने उठाया है, बात कौन कर रहा है, लोगों के दरमियान जो ये मशहूर हो रहा है, आया ये ठीक शख्स है या फरौडी है, अब जिरह तादील का सिलसिला शुरू हो जाता है। हजरत गिरामी हुजूर सैयद गौसे आजम कुद्दस सिर्रुल अजीज जमात औलिया के अंदर वाहिद वली है जिनकी जिंदगी को मिन व अन इब्तिदा से इंतहा तक जमा किया गया है, और वो जमा करने में जो पहली शख्सियत जिनको बरगाह गौसिया से शर्फ हासिल हुआ और खुदा ने जिनकी किस्मत के अंदर ये गोया के इनाम लिख दिया है, वो अल्लामा नूरुद्दीन शतनूफी अलैहि रहमत है, जिन्होंने सबसे बेनजीर बेमिसाल मुनफरिद और यकता मुसल्लम और मजबूत किताब हुजूर गौसे आजम की जिंदगी पर लिखी है, बहजतुल असरार शरीफ, बहजतुल असरार। अब किताब है बहजतुल असरार लिखने वाले नूरुद्दीन शतनूफी अलैहि रहमत, हुजूर सैयदना नूरुद्दीन शतनूफी अलैहि रहमत। अब हुजूर सैयद गौसे आजम की जिंदगी को आगे पहुंचाते हैं, मुझे बड़ा दुख हुआ, आप अहले इल्म लोग हैं, वक्त मेरे पास नहीं है इसलिए मैं सिर्फ नुकात और वो मोटी मोटी बातें जिससे आपका अकीदा महफूज रहेगा और जिसको आपको जानना जरूरी है, मैं सिर्फ आप इल्म दोस्त हैं इसलिए मैं खुल के तबसरा आपके सामने कर रहा हूं, वरना और भी बंदे की मसरूफियत होती है और भी मामले होते हैं, आप इल्म से जौक रखते हैं इसलिए ये चंद बातें मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। मैंने आपके सामने अभी जिक्र किया कि जिस तरह हदीस पर काम करने वालों का एक शोबा है, जिस तरह फिक्र पर काम करने वालों का एक शोबा है, कुरान की तफसीर पर काम करने वालों का एक शोबा है, दीन के अकायद पर काम करने वालों का एक शोबा है, तो उलमा का बाकायदा एक शोबा है, एक वो भी है कि जो लोगों की जांच पड़ताल करता है, जो लोगों की जांच पड़ताल करता है कि ये शख्स जो आगे दीन बयान कर रहा है ये खुद कौन है, क्योंकि बेशुमार लोग, जिस तरह के मैं आपके सामने अर्ज करूं, हारून रशीद ने एक राबजी को पकड़ा, हारून रशीद के दरबार में एक राबजी को लाया गया और पता चला कि ये बदबख्त सुन्नी बन के हदीस बयान करता था, समझ रहे इस मौजू की हसासियत आप देखें आप जरा, इसलिए मैं जरा इस तरफ आ रहा हूं। हारून रशीद के दरबार में एक राबजी को लाया गया और कहा गया कि हुजूर ये सुन्नी बनकर है, ये शिया सुन्नी बनकर ये हदीसें गढ़ता था और आगे तक हदीसें पहुंचाता था और झूठ बोलता था, जिन मुहद्दिसीन से इसकी मुलाकात नहीं हुई है झूठ बोलता था मैंने फला मुहद्दिस से हदीस सुनी है, और जिनको इसने कभी देखा भी नहीं है झूठ बोलता था कि मैंने फला से सुनी है, और फला बुजुर्ग ने कोई हदीस बयान भी नहीं की, मिसाल के तौर पर बगदाद के रहने वाले किसी बुजुर्ग ने बात नहीं की है, ये बसरा में जाकर कहता था कि देखो मैं बगदाद से आया हूं और मैं उनकी महफिल में बैठा था, उन्होंने ये बातें पेश की है, तो ऐसी कम से कम उसने एक नहीं लाखों हदीसें गढ़ी थी, कितनी लाखों झूठी बातें रसूलुल्लाह की तरफ मंसूब की, देखा आपने। अब उलमा का वो दर्जा मुतहर्रिक हुआ कि जनाब ये हदीसें जो बयान कर रहा है ये लगता तो नहीं कि हुजूर के मिजाज के मुआफिक है, हुजूर ऐसी बातें कभी नहीं फरमा सकते, पकड़ा गया उसे, पकड़कर लाया, गिरफ्तार करके हारून रशीद के दरबार में, और जब तहकीक की गई तो वाकई में वो सुन्नी नहीं था और राबजी था, बुग़्ज़े सहाबा में हदीसें बयान कर रहा था कि सरदार ने सहाबा के बारे में ये कहा माज़ल्लाह, और वो तनकीस की बातें जमा कर रहा था, जब पकड़ लिया गया और हारून रशीद के दरबार में लाया गया, मारा पीटा गया, तो उसने उगला कि हां मैं राबजी हूं और कई सालों से मैं हदीसें गढ़ रहा था, कई सालों से मैं हदीसें गढ़ रहा था। उससे पूछा गया तो चंद हदीसों की उसने बात की, बाद में फतवा दिया गया कैसे कत्ल कर दिया जाए, इसने बड़े बड़े तौहीन का इर्तिकाब किया, तफसील में नहीं जाता, उस पर कई शदीद इल्जाम थे, कत्ल कर दिया जाए, तो मुस्कुराने लगा। हारून रशीद ने कहा हंसता क्यों है, तो कहने लगा हंसा इसलिए हो कि मुझे तो मार दोगे लेकिन जो मैंने तुम्हारे इलाकों में और तुम्हारे मुख्तलिफ ममालिक में झूठी रिवायतें फैला दी उसका क्या होगा, उसका क्या होगा, और मैं तो ये गाड़ी मेरी सफेद हो गई है, मैं तो बचपने से ये काम कर रहा हूं। उस वक्त हारून रशीद अपने मसनद से खड़े होकर कहने लगा कि अगर तू मरते दम तक झूठी रिवायतें फैलाता रहता तब भी सुन्नी मजहब को कुछ नहीं होता, इसलिए हमारे दरमियान इशारा करके बताया अमीर मोमिनीन अब्दुल्ला बिन मुबारक जैसे लोग मौजूद है कि जो तेरे झूठ को तू किसी भी पैमाने में बयान कर दे उसको सूंघकर फौरन पकड़ लेंगे। तो ऐसे ये वो अजीम उलमा होते हैं, तवज्जो आपकी दिलाने के लिए, आपके जहनों को वसी करने के लिए बात अर्ज कर रहा हूं, ये वो उलमा होते हैं जिनका काम यह होता है कि कोई बात अगर मशहूर हो जाए, कोई हदीस मशहूर हो जाए, कोई शख्सियत मशहूर हो जाए, कोई तहकीक मशहूर हो जाए, तो ये उलमा का तबका उस तहकीक के पीछे लग जाता है कि आखिर ये रिवायत लाया कहां से, ये बंदा खुद कौन है, किससे पढ़ा था, कहां पैदा हुआ था, इसका उस्ताज कौन है, इसका बाप कौन है, इसका इलाका कौन सा है, एक एक करके रावियों को टकोलते हैं। अब बताइए कितनी हसास फील्ड है, तो दुआ करें अल्लाह उन उलमा की कब्रों पर
करोड़ रहमत नाजिल फरमाए, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी दीन को बचाने के लिए और दीन के हर गोशे को महफूज करने के लिए आपने वक्फ कर दी है। अब उन्हीं उलमा ने जब गौसे आजम को देखा, अब आइए समझे आप, इस तरीके से मैं आपको लेकर आ रहा था, उन्हीं उलमा ने जब गौसे आजम को देखा, उन उलमा में सबसे बड़ा नाम जिस शख्सियत का आता है वो हजरत अल्लामा शमशुद्दीन ज़हबी का आता है, अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी का आता है, इमाम मिल्लत व दीन अल्लामा जलालुद्दीन सूती का आता है, और सुन्नी लिए उनमें एक अजीम नाम मुहद्दिस इब्ने जौज़ी का आता है। मैं आपको कहता हूं मेरे पास वक्त नहीं है, खुदा की कसम आज मेरे पास वक्त होता तो मैं आपके सामने इनके सारे हवाले पढ़ के बताता, लेकिन मैं आपको दावत फिक्र देता हूं कि मेरी पुरानी तकरीरें भी देखें, मैंने उसमें तफसील के साथ जिक्र किया है। गौसे आजम को कभी इब्ने हजर की जबान से सुनकर देखें, गौसे आजम को कभी इमाम ज़हबी की जबान से सुनकर देखें, गौसे आजम को कभी इब्ने जौज़ी की जबान से सुनकर देखें, गौसे आजम को कभी इमाम सूती की जबान से सुनकर देखें। ये वो आइम्मा है जो बड़े बड़े को नकेल देखते हैं, लेकिन जब गौस पाक का नाम आता है तो सर को झुका देते हैं। तो यह है मेरे गौसे आजम की शान। देख लिया आपने कि गौसे आजम का मर्तबा इस्लाम में कितना बुलंद है। यह तो जात की बात थी कि ये सर को झुका लेते हैं, ये तो सर को झुका लेते हैं। और बड़ी बात क्या की जाए, इब्ने तैमिया ने अपनी किताब और फतावे, फतावे इब्ने तैमिया जिल्द नंबर 11 और 10 के अंदर जो तसव्वुफ पर उसने बहस की है, वहां पर तफसील के साथ लिखा है और यहां तक वो पहुंचा है, और उसने कहा है कि मेरा दिल आपकी अकीदत में झुका हुआ जाता है, और वो कहता है कि मेरे वालिद इब्ने तैमिया जैसा शख्स कि जिससे जिसको ये कहा जाए कि बंदर कभी अदरक खाए तो उसको जायका आ जाए, आप कहें मैं इस बात को नहीं मान सकता। इसी तरह इब्ने तैमिया किसी वली की तारीफ कर दे ये समझ में नहीं आ सकता, लेकिन ये गौसे आजम है, ये पीराने पीर है, ये बाजुल्ला अशब है, ये खुदा के वो शेर है जो दुश्मन खुदा पर घात लगाए बैठे रहते हैं। आपको खुदा ने इतना मर्तबा अता फरमाया है कि अपनों के दिल में तो मोहब्बत डाली है, दुश्मनों के दिलों में आपका रोब डाला है, दुश्मनों के दिलों में रोब डाला है। इब्ने तैमिया ने, वो कभी इस बात को मानता नहीं है, वो ख्वाब का कायल नहीं है, वो वास्तों का कायल नहीं है, लेकिन मैं आपको कहता हूं फताह इब्ने तैमिया जिल्द नंबर 11 आप देखिए, उसमें उसने अपने बाप के कई ख्वाब जिक्र किए हैं कि मेरे बाप ने गौसे आजम को ख्वाब में देखा, मेरे बाप के एक दोस्त थे उनके पास गौसे आजम ख्वाब में तशरीफ लाए, ये वाकया बयान किया, ये वाकया बयान किया। मैं अंगुशबदंदा रह गया कि इसने किसी आलिम को नहीं छोड़ा, किसी सूफी को नहीं छोड़ा, यहां तक कि मुहियुद्दीन इब्ने अरबी जैसे लोगों का इसने ताकुब किया है। अगर इसकी जबान किसी के सामने गंग और ये किसी के सामने गूंगा और इसका सर किसी के सामने झुका है तो वो मेरे पिराने पीर के सामने झुका है। तो अंदाजा लगाइए ये गौसे आजम की जात पर तबसरा हो रहा है। किस पर बोले? जात, क्योंकि एक जात होती है फिर एक जात से मुतलिक जो आगे तहकीक चलती है, ये तो जात थी। अब ये जो आइम्मा जिनकी जिम्मेदारी है, जो टटोलते हैं, जो नबाज जिस समय हारून रशीद का वाक्य पेश किया, वो तमाम गौसे आजम को अपना मुक्तदा कहते हैं, गौसे आजम को अपना मुक्तदा कहते हैं, इमाम कहते हैं। अब गौसे आजम पर जो किताबें लिखी गई हैं, अब इन उलमा की दूसरी जिम्मेदारी यह शुरू हो जाती है कि देखो गौसे आजम तो हमारे इमाम है, लेकिन इनकी कोई इनके जानिब कोई गलत बात मनसूब ना हो जाए, क्योंकि लोग आगे गुमराह हो जाएंगे, क्योंकि गौसे आजम के लिए हमने इस बात को लिख दिया है कि वो पीराने पीर है, इस बात को लिख लिया कि हमारे बुजुर्ग हैं। रशीद अहमद गंगोही से किसी ने पूछा, आशिक राय मिर्ठी लिखते हैं तस्करत रशीद में, कि रशीद अहमद गंगोही बैठा हुआ था, किसी ने पूछा कि हुजूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुद्दस सिर्रुल अजीज को लोग पीराने पीर कहते हैं और कहते हैं कि हुजूर गौसे आजम का ये कौल है कि कदमी हाजी अला रकबतिन कुल्ली वलीयिल्लाह, कि जितने वली हैं उनके गर्दनों में शेख अब्दुल कादिर जिलानी का गोया के कदम मौजूद है। तो क्या मौलाना उनके मुरीदीन कहते हैं, उनके चाहने वाले कहते हैं, क्या गौसे आजम के बारे में जो लोग से मुराद हम सुननी है ना, क्योंकि उर्स तो हमारे पास ही होता है, खत्म कादरी शरीफ तो हमारे वहां ही होता है, खत्म ख्वाजगान शरीफ तो हमारे पास ही होता है। तो पूछा गया कि जो लोग गौसे आजम के बारे में ये बात करते हैं कि उनका कदम जो है वो सारे वलियों की गर्दन पर है, वो जो से मुराद मेरा इमाम ही तो है ना, जिसने ये कहा है कि सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलबा तेरा। ये बात तो किसी और ने नहीं की ना, ये तो मेरे इमाम ने की है, ये तो सुनियों का ये नजरिया है। तो वो नाम सुनियों का नहीं लेता, कहता जो ये कहे कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी पिराने पीर हैं और उनका कदम जो है वो सारी वलियों की गर्दनों पर है, इस बात को माना जाएगा। गंगोई ने दूसरी राह न पकड़ी बल्कि डायरेक्ट कहा बात बिल्कुल दुरुस्त है, वो पिराने पीर है और उनका कदम हर वली की गर्दन के ऊपर है। अब मेरे पास वक्त नहीं है, मैं कहां कहां ले जाकर आपको हवाले बताऊं कि हुजूर गौसे आजम कुद्दस सिर्रुल अजीज वो अजीम शख्सियत है कि बड़े बड़े के सूरज गुरूब हो गए हैं, लेकिन मेरे गौस का सूरज आज भी उफक पर चमक रहा है, आज भी उफक पर चमक रहा है।
तो आप अंदाजा लगाइए कि जहां जात की बात है किसी ने इख्तलाफ नहीं किया। अब जात मुसल्लम हो गई, तवज्जो है, जात मुसल्लम हो गई, अब फैज आगे चलना चाहिए। इन उलमा की जिम्मेदारियां अब मुकम्मल नहीं हुई, ये जिम्मेदार उलमा अभी सुबकदोश नहीं हुए, इनका काम होता है जात के हवाले से, फिर जात की जात से जो तालीम का इजरा आगे हो रहा है उस हवाले से। तो इन्होंने जात के हवाले से तो कह दिया कि गौसे आजम उम्मत के इमाम है, गौसे आजम इमाम उल मुवाहिदीन है, गौसे आजम औलिया के सरदार हैं। लेकिन अब गौसे आजम की जो बात आगे जा रही है वो गौसे आजम ने की भी है कि नहीं की है, अब ये सवाल बनता है। गौसे आजम ने जो बातें फरमाई है और आज जो हमारे माशरे में मशहूर हुई है, बेशुमार किताबें गौसे आजम पर लिखी गई है, समझ रहे हैं आप, तो वो गौसे आजम ने की भी है कि नहीं की है, गौसे आजम ने उन बातों को इशारा फरमाया कि भी नहीं फरमाया। अब वो उलमा किताबों की तरफ आ गए और किताबों के से पहले उस किताब के मुसन्निफ की तरफ आए, तो मैंने आपके सामने नाम लिया था अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी का, अल्लामा ज़हबी का, इमाम जलालुद्दीन सुयूती का, ठीक है, शाह अब्दुल हक मुहद्दी से दहलवी अलैहि रहमत का, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दी से दहलवी अलैहि रहमत का। ये वो शख्सियात हैं जो लोगों के रगो पैर के अंदर खारजियत को देखते हैं, रिब्स को देखते हैं, निफाक को देखते हैं और उसको टटान कर निकाल कर उम्मत के सामने शोर मचाते हैं, वाविला करते हैं, तहकीक करके पेश करते हैं कि इस शख्स से बचो और जो ठीक होता है उसके लिए फिर अपनी पूरी जिंदगी उनकी तारीफ में वक्फ कर देते हैं। अब गौसे आजम पर तो इन्होंने तारीफी कलिमात कहे, लेकिन जो गौसे आजम पर किताबें लिखी गई थी, वो लिखने वाले जो पहला शख्स खड़ा हुआ वो सैयद नूरुद्दीन शतनूफी था रहमतुल्लाह अलैह। जिस तरह गौसे आजम को आपने इब्ने हजर से पढ़ा ना, जो मैंने आपके सामने पेश किया, इमाम सुयूती से पढ़ा, इमाम ज़हबी से पढ़ा, शाह अब्दुल हक साहब से पढ़ा, शाह अब्दुल अजीज से पढ़ा, अब आइए गौसे आजम पर जो किताबें लिखी गई उनमें सबसे पहला राइटर और सबसे मुसल्लम राइटर जिसको हम सुन्नी अपने सरों पर बिठाते हैं, अल्लामा सैयद नूरुद्दीन शतनूफी अलैह रहमत, आइए इब्ने हजर अस्कलानी से पूछिए ये शख्स कैसा था। गौसे आजम की शख्सियत तो निराली है, लेकिन गौसे आजम के फैज को जो आगे बढ़ा रहा है ये खुद बंदा कैसा है इसके बारे में बताइए। इमाम ज़हबी हो, अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी हो, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी हो, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी हो, इमाम सुयूती हो, ये तमाम कहते हैं कि जिस तरह गौसे आजम की शख्सियत बेनजीर और बेमिसाल है, इस तरह आप पर जिसने काम किया है वो मुसन्निफ अल्लामा शतनूफी भी अपना कोई सानी नहीं रखता है। कड़ी जुड़ती जा रही है, कड़ी जुड़ती जा रही है। अब नूरुद्दीन शतनूफी ने जो किताब लिखी है बाहियतुल असरार है, कौन सी है, बाहियतुल असरार है। अब ये खुद किताब का क्या दर्जा है, इसमें कोई गलत रिवायत आ गई हो, अल्लामा नूरुद्दीन शतनूफी ने कोई गलत बयानी कर दी हो, तो शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी कहते हैं और तमाम आइम्मा इस बात को लिखते हैं, आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने फतावा रज़िया शरीफ के अंदर इसकी बड़ी खूबसूरत तहकीक फरमाई और इसमें असल यह है कि फरमाया कि अल्लामा नूरुद्दीन शतनूफी अलैहि रहमत ने इस किताब को इतने पाकिजगी और इतने एहतराम और इतनी मोहब्बत के साथ जमा किया है जिस तरह मुहद्दिसीन रसूलुल्लाह की हदीसें जमा करते थे कि सनद दर सनद होती थी, सनद दर सनद, कि फना साहबी ने हुजूर से सुना, साहबी से ताबेई ने सुना, ताबेई से तब ताबेईन ने सुना, तब ताबेईन से उनके शागिर्द ने सुना, उनके शागिर्द से उनके शागिर्द ने सुना, उनके शागिर्द से इमाम बुखारी ने सुना, जो सनद चलती हुई आती है। इसी तरह अल्लामा नूरुद्दीन शतनूफी अलैहि रहमत ने गौसे आजम से हदीस की सनद के तरीके पर आपकी जिंदगी के एक एक लम्हे को, आपकी एक एक करामत को और आपकी जिंदगी की अजमत के एक एक पहलू को नकल किया। अरे इमाम बुखारी तो रसूलुल्लाह तक पहुंचने के लिए 6 से 7 वास्ता लगता है, नूरुद्दीन शतनूफी अलैहि रहमत को गौसे आजम तक पहुंचने के लिए सिर्फ 2 वास्ते लगते हैं। कितने? 2 वास्ते से डायरेक्ट हुजूर गौसे आजम के दरबार में पहुंचते हैं। ये सनद अपने वालिद से लेते हैं और इनके वालिद जो है वो आगे उन लोगों से सनद लेते हैं जो हुजूर गौसे आजम की खिदमत में बैठा करते थे। तो गोया के खुलासा इस सारी गुफ्तगू का क्या निकला कि किसी शख्सियत को उसकी जात के एतबार से देखा जाता है, जात के बाद उस जात पर जिसने काम किया है उस हवाले से देखा जाता है, उस शख्सियत पर जो किताब लिखी गई है उस हवाले से देखा जाता है, उनमें अगर कहीं एक जगह भी गड़बड़ आ गई तो फिर उस शख्सियत से थोड़ा इज्तनाब किया जाता है, उन किताबों से थोड़ा इज्तनाब किया जाता है। लेकिन गौसे आजम वो अजीम शख्सियत है दरबार औलिया में कि ना आपकी जात पर कोई एतराज, आप पर जिन्होंने लिखा ना उन पर कोई एतराज, जो लिखी गई किताब है ना उस पर कोई एतराज। तो लिहाजा अब वाजे हो गया कि इस दौर में एक मौलवी कुछ बातें करे, दूसरा मौलवी कुछ बातें करे, तीसरा मौलवी कुछ बातें करे, हम सारे मौलवियों को छोड़ गौसे आजम की वो किताब पढ़कर देखे कि गौसे आजम का अकीदा क्या था। बात दुरुस्त हो गई, सनद जुड़ गई, एक मौलवी कहे जी मिलाद हराम, दूसरा कहे जी मिलाद जायज, तीसरा कहे जी बिदत है, चौथा कहे जी फलाना है, कोई कहे जी रसूलुल्लाह को इल्मे गैब नहीं, कोई जी कहे कि जी हुजूर अलैहिस्सलाम मुख्तार नहीं, कोई कहे जी जिब्रील हुजूर का उस्ताद है। अब ये सारी बातें
जो माशरे के अंदर जिक्र की जा रही है, तो हम इसमें एक बात सिर्फ ये अर्ज कर देना चाहते हैं कि हुजूर सैयद गौसे आजम के सच्चे अकायद पर किताबें मौजूद हैं और कुरान मजीद बुरहान रशीद ने इसी बात को जिक्र किया है। दिनस सिरातल मुस्तकीम, एक लंबी चौड़ी बात का मैंने खुलासा आपको बता रहा हूं। अगर हक पर आना चाहते हो, सिरात मुस्तकीम पर आना चाहते हो, तो जो मैंने बातें की है इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। अगर मैं गलत कह रहा हूं तो मुझे चैलेंज किया जाए और मेरे सामने दलील कायम की जाए, लेकिन मैं कह रहा हूं कि दलील किस तरह कायम हो सकती है जबकि कुरान ने दलील कायम कर दी है कि सिरात मुस्तकीम वो है जिस पर औलिया चल रहे हैं। और सिरात मुस्तकीम पर अल्लाह ने फरमाया कि मुझसे दुआ करो कि तुम सीधे रास्ते पर चलो। और सीधा रास्ता क्या है? फरमाया कि हर रास्ता सीधा नहीं होता है, सीधा रास्ता वो है कि जिन पर हमारे इनाम याफ्ता बंदे चले हैं। और वो इनाम याफ्ता बंदे कौन है? कुरान ने खुद कहा वो नबीयीन है, वो सिद्दीकीन है, वो शुहदा है, वो सालिहीन है। तो सालिहीन इनाम याफ्ता बंदे हैं। जो एक भी साले शख्स के साथ वाबस्ता हो गया वो सिरात मुस्तकीम पर आ गया, वो सिरात मुस्तकीम पर आ गया। तो हुजूर गौसे आदम की शख्सियत पर तो एक तबसरा हुआ, अगर सालिहीनत के हवाले से किया जाए तो मैं कहता हूं, अहले सुन्नत की बात करता हूं शियों को छोड़कर, अहले सुन्नत के अंदर कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसने हुजूर गौसे आदम पर जिराह की हो, बल्कि अपने तो अपने गैर भी हुजूर गौसे आदम को वली कहते हैं। तो बिल इजमा बिल इत्तेफाक मुसल्लम तौर पर मुत्तफका तौर पर गौसे आजम सालिहीन में से है और कुरान कहता है सालिहीन के रास्ते पर चलो, कुरान कहता है सालिहीन के रास्ते पर चलो। अब मैं आपको आला हजरत की बात करूं, वाबी थानवी की बात करें, गैर मुकल्लिद जनाब जो है कि उनके तो कोई इमाम नहीं है, लेकिन किसी और की भी अगर वो बात करे तो जनाब इख्तलाफ कायम हो जाए कि मैं आपके मौली साहब को नहीं मानता, वो कहे जी मैं आपके मौली साहब को नहीं मानता, वो कहे जी मैं आपके मौली साहब को नहीं मानता। लेकिन गौसे आजम ऊपर जाकर ऐसी शख्सियत तो बन जाती है ना कि जिनको सब मानते हैं। अब सुनिए, जब गौसे आजम को सारे औलिया मानते हैं और सब गौसे आजम को सालेह मानते हैं, मैं चंद हकायक अभी अकल को हिला देने वाले यहां पर रखना चाहता हूं, उन लोगों की अकलें हिलेंगी जो अहले सुन्नत से दूर हैं और उनके दिल खुश हो जाएंगे जो गुंबद खजरा से मोहब्बत करते हैं। और मैं अभी आपके सामने वो हकायक आपके सामने रखना चाहता हूं। बात दरअसल ये है मेरे दोस्तों कि जब हम हुजूर गौसे आजम को वली मानते हैं और तमाम लोग मानते हैं, आपको सिराते मुस्तकीम में मानते हैं, तो अब मैं पूछता हूं कि जो अकीदा गौसे आजम का हो वो अगर इमाम अहमद रजा का हो जाए तो गौसे आजम तो उस अकीदे को रखते हुए जन्नती हो गए, सिराते मुस्तकीम के मुसाफिर हो गए, सालिहीन में से हो गए। वो अकीदा अगर हमारा हो तो हम जहन्नम में कैसे जा सकते हैं? तो बेहतरीन फार्मूला जो है ये मुबाहसा और ये मुनाजरों से बचने का और ये मुबालगा आराई से बचने का वो ये है कि देखो भाई, हमने नमाज में वादा किया था कि हम बुजुर्गों के रास्ते पर चलेंगे, हम खुदा से दिन में पांच वक्त जो नमाज पढ़ते हैं फर्ज, उसमें भी सुन्नतों में और नवाफिल में भी, हर नमाज में खुदा से वादा करते हैं कि या अल्लाह हम उसके रास्ते पर चलेंगे जो तेरे महबूब बंदे हैं। अब हमने खुदा से वादा किया है कि हम इनाम याफ्ता बंदों के रास्ते पर चलेंगे, हम वलियों के रास्ते पर चलेंगे, हम औलिया और सालिहीन के रास्ते पर चलेंगे। अब जैसे हम नमाज से बाहर हो गए तो अगर किसी वली का रास्ता हमारे सामने आ गया और हमने किसी से कहा कि देख ये औलिया ये कहते हैं, वो आगे से मुंह चढ़ाकर ये कहे इनकी किताब बंद करो, ये बताओ कि कुरान में क्या लिखा है, तो उस गुमराह शख्स को फिर ये कह देना चाहिए कि देख कुरान तूने ज्यादा समझा या इन औलिया ने ज्यादा समझा, देख जिस किताब से मैं उनका अकीदा बता रहा हूं अगर किताब गलत हो तो तू बोल, कहा नहीं किताब भी ठीक है उन्हीं की है, इस किताब पर कोई जरा है, कहा ये जरा नहीं किताब भी मुसल्लम है, तो फिर उनके अकीदे को मत बोले, नहीं कुरान बंद कर किताब बंद करो कुरान की आयत पढ़। हमने कहा जी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सालिहीन के रस्ते पर चलने के लिए कहा है और इन्होंने हमसे ज्यादा कुरान समझा है, इन्होंने हमसे ज्यादा दीन के नजरिए समझे हैं। जब जो अकीदा रखकर ये मुसलमान रहे, जो अकीदा रखकर ये जन्नती रहे, उनकी किताब से वो अकीदा हम अपना पर जहन्नम में कैसे जा सकते हैं? तो वो बहुत बड़ा दीन में फ्रॉड पैदा कर रहा होगा कि जो मुसल्लम बात औलिया की आ जाए सामने, फिर कह जी हदीस पढ़ के सुना, कुरान पढ़ के सुना। अरे हदीस कुरान पढ़ना तो जब जाता है कि जब किसी शख्सियत पर एतराज हो, जिस शख्सियत का नाम लेकर दीन बयान किया जा रहा है वो कुरान ही को बयान करने वाले हैं, हदीस ही को बयान करने वाले हैं। अगर तेरी कोई तफसीर कुरान की उनके कौल के खिलाफ होगी तो वो कुरान के खिलाफ होगी, इसलिए कि उन्हीं का कौल कुरान की तफसीर होगा, इसीलिए तो उनके रास्ते पर चलने का हुक्म दिया गया है।
इसीलिए तो उनके रास्ते पर चलने का हुक्म दिया गया है, उनके रास्ते पर चलने का हुक्म दिया गया है। तो मेरे दोस्तों, इन तमाम तर्क मरहले का खुलासा जो निकला वो ये निकला कि औलिया की किताबें मार्केट में मौजूद है, उनके नजरिए और अकीदे देखे जाए कि उनका नजरिया और अकीदा क्या है। एक बात, मैंने आपके सामने बड़े बड़े लोगों के नाम लिए, बड़े बड़े लोगों की वजाहत की है, लेकिन मेरा दिल बड़ा दुखा जब मैंने अलबिदाया व निहाया इब्ने कसीर को पढ़ा। इब्ने कसीर ने अपने उस्ताद इब्ने तैमिया के लिए तो आधी से ज्यादा जिद लिखी है, उसकी तारीफों के अंबार बांधे हैं और बड़ा मुबालगा किया है। लेकिन जो तहकीक करने वाले लोग हैं, मैं उनके खिदमत अर्ज करना चाहता हूं कि हुजूर गौसे आजम का जिक्र जाल बिदाया और निहाया में किया है तो चार से छह लाइनें लिखी हैं सिर्फ। नेक थे, साले थे, वली थे, बड़े मुवाहिद थे, उनकी जनाब उनकी तरफ झूठी बातें बड़ी मनसूब है। आप अंदाज देख रहे गौसे आजम के जिंदगी पर तबसरा करने का, इनका नाम यह था, इनके वालिद का नाम यह था, ये फला जगह पैदा हुए, फला जगह विशाल फरमाया, और बड़े नेक थे, साले थे, दीन की बड़ी खिदमत की है इन्होंने, लेकिन इनके जाने बड़ी गलत बातें मनसूब है, बड़ी गलत करामतें मनसूब है। किताब खत्म। तो तू उसकी वजाहत तो करता, क्या तुझे बाजुतुल असरार नजर नहीं आई थी जो उनकी जिंदगी पर सही किताब थी? गौसे आजम की खुद फुतूल गैब नजर नहीं आई थी जिसको खुद इब्ने तैमिया ने कबूल किया है? यह है वो बुग्ज, यह है वो दीन के लुटेरे और चोर जो सही सही लोगों के नजरिया को आपके सामने नहीं लाना चाहते। इब्ने तैमिया जैसी शख्स के उम्मत के 95% लोगों ने उस पर जिरह की है, उसे गुमराह कहा है, उसके लिए तो पूरी जिल लिख दी, और गौसे आजम जिनके सामने उम्मत ने अकीदत के सर को झुकाया है उनके बारे में लिख दिया कि गलत बातें मनसूब है। तो लिखना तो चाहिए था कि कौन सी गलत बातें उनकी जानी मनसूब है, कौन सी गलत करामतें उनकी यहां पर मंसूब कर दी गई है, कौन सी ऐसी गलत बात मंसूब हो गई है। इसलिए मैंने ये पूरा तरीका बताया है, और हिम्मत है तो इसका जवाब दो कि बहजतुल असरार गौसे आजम की जानिब सही किताब है। अल्लामा नूरुद्दीन शतनोफी एक सिक्का मुअल्लिफ है, और गौसे आजम की शख्सियत खुद एक एतमादी शख्सियत है। जब सही रिवायात मौजूद है तो आपने उसका तबसरा क्यों नहीं किया, उसका जिक्र क्यों नहीं किया? ऐसे शख्स को मुअर्रिख नहीं कहा जाता, ऐसे शख्स को मुहर्रिफ कहा जाता है, दिन का दुश्मन कहा जाता है, कि जो अपने मतलब के लोगों की बातें तो बड़ी करे लेकिन उम्मत जिसको कबूल कर रही हो उसके नजरिए को रद्द करे। तो ये इब्ने कसीर की बात को पढ़कर मेरा दिल बड़ा दुखा और मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, और मैंने कहा कि मैं किसी इल्मी फॉर्म के ऊपर और किसी इल्मी मजमे के अंदर इस बात को रद्द करूंगा, और अपने दोस्तों की तरफ इस बात को बढ़ाऊंगा कि यह है वो जुल्म तशद्दुद, और यह है वो तुगयानी, और यह है वो इंतहा पसंदी, और यह है वो गुरुबंदी जो उन्होंने करके दिखाई है। अगर गौसे आजम को देखना है तो ये इब्ने कसीर जैसे लोग तो अपने रस्ते पर रहे, इब्ने हजर की जबान से सुनो, शाह अब्दुल हक साहब की जबान से सुनो, इमाम सूती की जबान से सुनो, अल्लामा अब्दुल रहमान जामी की जबान से सुनो, शेख अहमद कबीर रफाई रहमतुल्लाह अलैह की जबान से सुनो। ये वो शख्सियत गौसे आजम कुद्दुसुर अजीज की, आपके जानिब जो गलत करामात मशहूर है उम्मत उसको मानती नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी जानिब जो सही करामात मशहूर है जिसको उलमा बयान करते हैं वो मुस्तनद किताबों से बयान करते हैं और मुस्तनद हवालों से बयान करते हैं। ये गौसे आजम के हवाले से तबसरा जरूरी था जो मैंने मुख्तसर अंदाज में आपके सामने कर दिया। अब आइए, गौसे आजम के अकीदे क्या थे, और अकीदे की बुनियाद कुरान है, अकीदे की बुनियाद बोले कुरान है, अकीदे की बुनियाद कुरान है, लेकिन कुरान अकीदे की बुनियाद तो है, लेकिन कुरान का तर्जुमा कैसे समझ में आएगा? तो फिर कुरान के तर्जुमे में भी हमें उन लोगों के साथ चलना पड़ेगा कि जो शैतान जिनके करीब नहीं आता, शैतान जिनके करीब नहीं आता, शैतान जिनकी बात में अपनी बात को मिलाने से, मुलविस करने से, जिनकी शख्सियात पाक होती है शैतान के मकर व कैद के साथ, जिनका रास्ता हिदायत का रास्ता होता है, तो फिर बात यह है कि कुरान तो कारी साहब पढ़ दें, फिर तर्जुमा गौसे आजम से करवाएं, तफसीर गौसे आजम से बयान करवाएं। हम किसी अबुल आला और अबू नैला ऐसे मुफस्सिरों को नहीं मानते हैं, हम उस मुफस्सिर को मानते हैं जिसे गौसे आजम कहा जाता है और जो गौसे आजम के नजरिए को आगे बढ़ाता है। और जब इस उम्मत के अंदर, ये मैं आपको एक रोशनी की बात पेश कर रहा हूं, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आपके सामने बड़े दर्द दिल के साथ एक हिदायत के पहलू को बयान कर रहा हूं, मार्केट में दर्जनों तफसीरें मौजूद है, लेकिन हर वो तफसीर बंदे को गुमराह करेगी। कुरान की हर वो तफसीर जो लिखी गई है, बजाहिर जो शख्स लिख रहा है वो गुमराही का सबब होगी जिस तफसीर का ताल्लुक पिछले लोगों से नहीं होगा, जो उसकी अपनी राय होगी, जो अपनी राय होगी। जिस तरह के आजकल बेशुमार डॉक्टर प्रोफेसर फलाना फलाना पैदा हो गए, कहते जी पिछलों ने तो ये कहा था, मेरी राय ये है। हमने कहा तुम अपनी राय जेब में रखो, हम पिछलों के रास्ते पर चलेंगे, इसलिए कि अल्लाह से हम वादा कर चुके हैं हम तेरे नेक बंदों के रास्ते पर चलेंगे। तू आज की पैदावार है, तुझे हम क्यों माने?
बोले मुझे मानो। मैंने कहा तू दाता साहब को नहीं मानता, ख्वाजा साहब को नहीं मानता, शाह अब्दुल अजीज को नहीं मानता, शाह अब्दुल्ला को नहीं मानता, इमाम अहमद रजा को नहीं मानता, मुझे अल्फिसानी को नहीं मानता, तो उम्मत के इन अजीम इब्ने हजर अस्कलानी, अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमत, इब्ने जरीर को नहीं मानता, इमाम राजी को नहीं मानता, अल्लामा खाजिम को नहीं मानता, साहिब मदारी को नहीं मानता, तफसीर मजहरी को नहीं मानता, तो उम्मत के इजमा और मुसल्लम अइमा को नहीं मानता, तो मुझे क्या जरूरत पड़ी है कि मैं तुझे मानूं। अपने जौक को बालिग करें और हर एक की तफसीरें ना सुना करें और हर एक के तर्जुमे कुरान के लिए टीवी खोलकर फौरन अपनी आंखों को कुशादा ना किया करें। तर्जुमा भी उन लोगों का सुने और तफसीर भी उन्हीं की किताब से पढ़ें जिनका ताल्लुक उस कड़ी से जुड़ा है जो कड़ी बगदाद तक जाती है, जो कड़ी बगदाद तक जाती है। आइए इस मुकम्मल तबसरे के बाद आपको समझे मैं क्या समझाना चाह रहा था। मैं आपको लाकर सिरात मुस्तकीम पर खड़ा कर रहा था, अब अल्हम्दुलिल्लाह हम सिरात मुस्तकीम के बिल्कुल वस्त में खड़े हुए हैं। अब ओस आदम खींचकर हमें गुम्बद खजरा तक ले जाएंगे। आप कहेंगे शाहजादे हम कैसे सिरात मुस्तकीम पर आकर खड़े हो गए। मैंने कहा जी हमें अपनी मंजिल पता थी। वो कहने लगे कैसे। मैंने कहा जी फला शख्स था, वो कहने लगा जी तीन दिन हमारे साथ जमात में चलो। हमने उससे पूछा जी तीन दिन आपके साथ जमात में तो चलेंगे, आपका ताल्लुक किससे है। कहा किसी से नहीं। मैंने कहा तुम्हारे पास मंजिल ही नहीं है तो मुझे रास्ता क्या दिखाओगे। हमें तो मंजिल भी मिल गई, मुक्तदा भी मिल गया है, मंजिल भी मिल गई और मुक्तदा भी मिल गया है, गौसे आजम भी मिल गए, शहर बगदाद भी मिल गया है। अब बिल्कुल हम वस्ते सिरात मुस्तकीम पर खड़े हुए हैं। अब गौसे आजम देखिए हमें खींचकर मदीने शरीफ की तरफ कैसे ले जाते हैं। पहले मेरे गौस का इल्म देखिए आप। गौसे आजम कुद्दस सिर्रुल अजीज पर हमने तफसीली खिताबात तो किए हैं, लेकिन यहां पर एक सरसरी बात कर देना चाहता हूं बहजतुल असरार से। ये सारा जोर मैंने इसलिए लगाया कि आप यूं नहीं कि सिर्फ आप हां बस होगा कोई वाकया। हमारे बुजुर्ग जब बयान करते तो कहते जी होगा। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं जिस किताब से हो रहा है ना उस किताब पर उम्मत का इजमा है। वो किताब मौकिकीन ने अपनी पलखों पर सजाई है उसकी इबारतें और उस आलिम की मोहब्बत को अपने दिल में बिठाया है। तो अल्लामा सैयद नूरुद्दीन शतनोफी अल रहमत गौसे आजम का तारुफ करवाते हैं बहजतुल असरार के अंदर। बहजतुल असरार में इब्तदाई बहस के अंदर गौसे आजम का तारुफ होता है। मुहद्दिस इब्ने जौजी और अबुल अब्बास हुजूर गौसे आजम के दरबार में मौजूद हैं। कहा जाता है अल्लामा नूरुद्दीन शतनोफी अल रहमत लिखते हैं कि मुहद्दिस इब्ने जौजी के बेटे को, मुहद्दिस इब्ने जौजी के बेटे को हाफिज अब्दुल हाफिज अबुल अब्बास ने कहा कि बेटा तू तेरा बाप जो तेरा बाप था इब्ने जौजी, मुहद्दिस इब्ने जौजी जो जिरह करने वाला है, मुहद्दिस इब्ने जौजी इतने खतरनाक जारे हैं कि वो इमाम बुखारी तक को नहीं छोड़ते हैं, लेकिन वो जिसके सामने अपने कपड़े फाड़ कर कदमों में गिरते हैं तो वो मेरे गौसे आजम है। ये अंदाजा लगाइए गौसे आजम की इल्मियत का। अल्लाह अकबर। मुहद्दिस इब्ने जौजी ने इलल बुखारी पर पूरी किताबें लिखी हैं, 82 से ज्यादा हदीसों पर जिरह करने की कोशिश की है, लेकिन गौसे आजम के सामने आए तो कदमों में ही गिर गए थे। तो मुहद्दिस इब्ने जौजी के बेटे को शेख अबुल अब्बास कहते हैं कि बेटा तेरा बाप और मैं हम दोनों शेख अब्दुल कादिर जिलानी की खिदमत में हाजिर थे। बोलो रजी अल्लाह तआला। बेटे ने कहा अच्छा मेरे वालिद भी थे। कहा मुहद्दिस इब्ने जौजी भी थे। तो फिर क्या हुआ। कहने लगे कारी साहब ने एक आयत की तिलावत की। मुहद्दिस इब्ने जौजी का बेटा बेटे को कह रहे हैं हाफिज अबुल अब्बास कि तेरा बाप जो मुहद्दिस इब्ने जौजी है वो और मैं हम दोनों गौसे आजम की महफिल में मौजूद थे। लिखने वाला कौन। आने वाला मुहद्दिस इब्ने जौजी जैसा शख्स, लिखने वाला शाह नूरुद्दीन शतनोफी जैसी शख्सियत, और बयान हो रही है बहजतुल असरार के अंदर। मैं कहता हूं खुदा की कसम इससे ज्यादा सच और क्या हो सकता है। अगला भी तो अपने अब्बा को बयान करने के लिए निकाहनामा ही लाता है ना, वरना कोई दलील तो नहीं होती कि अब्बा कौन है। समझ रहे हो मेरी बात। तो बात तो इसी तरह मुसल्लम दलीलों से चलती है ना। तो मैं कहता हूं दीन तो इतनी सनदों से बयान किया जाता है। अफसोस है मेरे दोस्तों हम किस दौर के अंदर आ गए हैं कि हक हमारे सामने खड़ा है लेकिन हम हक को देखकर भी कबूल नहीं करते। कितना बड़ा अफसोस का मकाम है। हम दुनिया के कुत्ते हो गए हैं, हम दुनिया के कुत्ते हो गए हैं। हम उसके पीछे चलेंगे जो मौलवी हमें नौकरी पर लगाएगा, जो हमें थाने के अंदर हमारी सिफारिश करवा देगा, जो जिसका ताल्लुक दहशतगर्दों से होगा। परसों अखबार जंग में नहीं देखा कि तबलीगी जमात के मरकज पर बमबारी हुई। लोग कहते हैं ये तबलीगी जमात में जाएंगे। मैंने कहा क्यों। इसलिए कि बदमाशी करोगे। इसलिए कि सारे डके सारे दहशतगर्द उन्हीं के साथ है। जंग अखबार की सुर्खी थी ना, जंग अखबार की सुर्खी थी ना कि अवकर्जी एजेंसी के अंदर तबलीगी जमात के मरकज में तालिबान के दहशतगर्द रहनुमा थे जिन पर बमबारी की गई है, जिन पर बमबारी की गई, जो दीन के दुश्मन पाकिस्तान के भी दुश्मन। अब भी आप कहते हैं कि तबलीगी जमात अच्छी जमात है। तो फिर मैं कहता हूं लिख लो इस बात को।
दुनिया में आते तो मुनाजरा भी कर लो, मुबाहला भी कर लो, लेकिन कयामत के दिन अपना मुंह देख लेना और ये गौसे आजम के कुत्ते का भी मुंह देख लेना इंशाअल्लाह। तो तुम देखोगे कि अल्हम्दुलिल्लाह सिरात मुस्तकीम पर, सिरात मुस्तकीम पर जो शख्सियत जलवागर है वो कोई और नहीं, वो थाना भवन के लोग नहीं है, वो बगदाद का पीर पीराने पीर है। इस बात को याद रखिए, गौसे आजम की खिदमत में मुहद्दिस इब्ने जौजी जब पहुंचे तो हाफिज अबुल अब्बास मुहद्दिस इब्ने जौजी के बेटे को कहते हैं कि बेटा तेरा बाप बहुत बड़ा आलिम है, बहुत बड़ा मुहद्दिस है, बहुत बड़ा मुफस्सिर है, और बहरुल मुहीत उनकी पूरी एक किताब है तफसीर के अंदर जिसमें अजीब व गरीब नुकात मुहद्दिस इब्ने जौजी ने गोया के पेश किए हैं। लेकिन उनके बेटे को कहते हैं कि जब हम गौसे आजम के दरबार में पहुंचे तो गौसे आजम ने कारी साहब से कहा, कारी साहब तिलावत कीजिए। कारी साहब ने तिलावत शुरू की, कहते जब तिलावत करके कारी साहब खामोश हुए, गौसे आजम ने मुस्कुराकर एक तफसीर उसकी बयान फरमाई। ये बात कौन लिख रहा है? अल्लामा सैयद नूरुद्दीन शतनोफी, अल्लामा शतनोफी कौन लिख रहा है और किस किताब में? बहजतुल असरार शरीफ। किस किताब में है? बहजतुल असरार शरीफ, जिसका कोई आलिम इनकार नहीं कर सकता। हाँ, कोई ना माने तो फिर ना माने, और जिसको लतीफे में कहा जाता ना कोई अब्बा को ना माने तो निकाहनामे तो नहीं दिखाए जाते। ना मानने वाले का इलाज क्या है? कुछ भी नहीं है, मानने वाले के लिए एक इशारा भी बहुत काफी होता है। कारी साहब ने तिलावत की, गौसे आजम ने उसकी एक तफसीर बयान की। हाफिज अबुल अब्बास कहते हैं कि मैंने तुम्हारे वालिद तरफ देखा, उन्होंने सर हिलाया कि ठीक बयान किया इन्होंने। दूसरी तफसीर बयान की, तीसरी तफसीर बयान की, चौथी तफसीर बयान की, पांचवी तफसीर बयान की, यहां तक कि 11 तफसीरें बयान की। तुम्हारे वालिद मुहद्दिस इब्ने जौजी ने सर को हिलाया। जब गौसे आजम ने 12वीं तफसीर बयान की तो मुहद्दिस इब्ने जौजी इधर उधर देखने लगे। जब 13वीं बयान की तो परेशान हो गए। 14 तफसीरें, एक आयत के 14 माने, 15 माने, 16 माने, 17 माने, 20 माने, बोलो सुभान अल्लाह। तुम इल्म दोस्त हो तो तुम्हें इन बातों से जौक नहीं आता कि कुरान के मुख्तलिफ माने किस तरह हो जाते हैं? अगला तो कुरान, किसी को इनको तो कुरान पढ़ना नहीं आता। वलज़ालिन वलज़ालिन, मैंने कहा ये ज़ाद होता क्या है? तुम्हें तो कुरान पढ़ने की तौफीक नहीं है तो तुम तफसीर क्या लिखोगे? तुम्हें तो कुरान पढ़ने की तौफीक नहीं है। ये वलज़ालिन वलज़ालिन वलज़ालिन, पढ़ने वाला काफिर भी हो जाएगा और अगर भूल से पढ़ेगा तो नमाज भी उसकी चले जाएगी। तो तुम तो पहले किसी मुसलमान से कुरान पढ़ना सीखो कि कुरान को अदा करने का तर्ज किया है। जिसे कुरान का तलफ्फुज नहीं आता वो कुरान के माने को क्या समझेगा? गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलज़्ज़ालिन, तौबा तौबा तौबा, ये कुरान के लफ्जों को बदला जाता है। तो गौसे आजम कुद्दुससुर अजीज ने उसकी 11 के बाद माने शुरू किए हैं, 12 15 20 25 30 35 38। जब 40वां माना किया तो मुहद्दिस आजम मुहद्दिस इब्ने जौजी पर रिक्कत तारी हुई। गौसे आजम उनकी तरफ देखकर मुस्कुराया, फिर इरशाद फरमाया, लोगो ये तो काल की बात थी। गौसे आजम ने फरमाया, लोगो ये तो काल की बात थी, मुझसे निकम्मा क्या जानता है? गौसे आजम का कौल इसलिए बता रहा हूं। मुहद्दिस इब्ने जो अल्लामा नूरुद्दीन शतनोफी लिखते हैं कि गौसे आजम ने फरमाया, लोगो ये तो काल की बात थी कि कुरान के एक माने को मैंने 40 वजूह से बयान किया है, अब हाल की तरफ आओ। फिर गौसे आजम ने कलमा तैयबा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आपने जैसे ये कलमा पढ़ा, काल में तो अल्फाज बोले जाते हैं ना, काल में अगले को मुतासिर जबान से किया जाता है और हाल में बंदे की कैफियत उसको मुतासिर करती है। हुजूर गौसे आजम ने पहले अपनी इल्मी खिताब से अगलों को शजदर और हैरान किया, और जो फरमाया हाल की बात, काल का काम आवाज से होता है, हाल का काम रूहानियत से होता है। गौसे आजम ने जो फरमाया कि काल से हाल की तरफ आओ, तो हाल में आपने तफसीर कोई नहीं बयान की, सिर्फ कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ा था कि मजमा ऊपर नीचे होने लगा। मुहद्दिस इब्ने जौजी के बेटे को हाफिज अब्दुल अब्बास कहते हैं कि जब गौसे आजम ने कलमा पढ़ के लंबी सांस ली तो तेरे बाप पर रिक्कतारी हुई और वो अपने कपड़ों को फाड़ते हुए गौसे आजम के कदमों में गिर गया। तो ये है गौसे आजम, ये है कौन आएगा मुकाबला करेगा? किसी में जरूरत है गौसे आजम पर जिरह करने की? किसी में जरूरत है गौसे आजम पर जिरह करने की? और अल्लामा नूरुद्दीन शतनोफी अलैहि रहमत इसके बाद लिखते हैं, फरमाते हैं कि हुजूर गौसे आजम 13 उलूम में कलाम फरमाते थे। अपनी तकरीर में 13 उलूम में कलाम फरमाते थे। फरमाया आप मदरसा जामिया निजामिया बगदाद में तफसीर, हदीस, मजहब और अखलाकियात और वो तमाम उलूम जिसका ताल्लुक दीन के साथ है उसमें आप खिताब फरमाते।
फजर की नमाज के बाद से लेकर जोहर तक आप हदीस और तफसीर पढ़ाते थे, जोहर की नमाज के बाद आप तजवीद की तालीम देते थे, असर की नमाज के बाद मुरीदीन से मुलाकात करते थे, मगरिब से इशा तक जो पूरी दुनिया से आपको सवाल भेजे जाते थे आप उसका जवाब देते थे, और इशा की नमाज के बाद मुरीदीन को रुख्सत करके खुद सफर गौसियत पर रवाना हो जाते थे। ये गौसे आजम के पूरे शब रोज हैं, ये गौसे आजम के पूरे शब रोज हैं। तो हजरत गिरामी आप अंदाजा लगाइए कि गौसे आजम को अल्लाह ने कुरान का इल्म कैसे अता फरमाया कि जिसको देखकर मुहद्दिस इब्ने जौजी जैसा शख्स जो है अपने कपड़े फाड़ देता है। तो अब आइए गौसे आजम की चंद तफसीली नुकात पेश करता हूं कि गौसे आजम अपने गौसे आजम की तकरीर कैसे होती थी, बोलो ना सुभान अल्लाह। गौसे आजम को तो आपने कई हवाले से सुना है, अल्लाह के वली अल्लाह के वली अल्लाह के वली। मैंने कहा कोई थप्पे लगाने से वली नहीं बनता, गौसे आजम के सामने गर्दन झुकाने से वली बनता है। आओ गौसे आजम का अकीदा क्या है जरा देखो, गौसे आजम कुद्दस सर्रुल अजीज तकरीर क्या करते थे, गौसे आजम अपनी तकरीर में अकीदा क्या देते थे। और तवज्जो मेरी तरफ की है कि गौसे आजम कुद्दस सर्रुल अजीज कुरान की आयत को पढ़ते थे। मुझ जैसा एक आम सा आदमी कुरान को पढ़ के बुजुर्गों के अकवाल पेश करता है, गौसे आजम कुरान की आयत पढ़ के जब उसकी तफसीर करते होंगे, वो 40 तफसीर तो की लेकिन अंदाज क्या था। आइए मैं आपके सामने गौसे आजम कुद्दस सर्रुल अजीज की पूरी तफसीर पढ़ के सुनाता हूं, और ये तफसीर भी बाजतुल असरार ही में है, इसलिए मैंने उस किताब का नाम आपके सामने लिया। सैयद नूरुद्दीन शतनोफी अल रहमत बाजतुल असरार के इब्तदाई सफे पर लिखते हैं कि गौसे आजम हुजूर के मिलाद पर तकरीर कैसी करते हैं। अब वो लोग जो हुजूर के मिलाद के मुनकिर हैं, वो सुनियो जरा, गैरत पकड़ो गैरत, कि तुम ऐसे अकीदे पर हो, ऐसे नजरिए पर हो कि अल्हम्दुलिल्लाह वो नजरिया सारे औलिया का है। कुछ जमाना पहले गैर मुकल्लिदों ने यह कहना शुरू किया कि गौसे आजम वाबी थे, माजल्ला गौसे आजम गैर मुकल्लिद थे। हमने हमारे उलमा ने उनसे कहा कि ठीक हो, हम गौसे आजम का यौम हम भी करते हैं, तकरीरें करते हैं, तुम जरा गौसे आजम का यौम करके जरा उनकी सीरत तो बयान करो कि तुम्हारे लिए उनकी जिंदगी में क्या मतलब है, तुम्हारे जो अकीदे हैं उसमें गौसे आजम कुद्दस सर्रुल अजीज को जात जो है उसमें क्या है। सिर्फ एक बात कि गौसे आजम रफेदैन करते थे, वो तो फिकह हम्बली को फॉलो करते थे। इस पर मेरी पूरी तकरीर है रफेदैन की शरी हैसियत, उसमें मैंने पूरी वजाहत के साथ बताया है कि हम रफुल यदैन क्यों नहीं करते और गौसे आजम क्यों कहा करते थे। तो फिक के अंदर अगर फिकी मसाइल में और फिकी मजाहिब में मुर्शिद का मजहब कुछ और हो, मुरीद का कुछ और हो, तो ये माने नहीं है, इसलिए कि फुरू चीज है, अकीदे में दोनों होना चाहिए। जिस तरह के देखिए कि हजरत शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी शाफई मजहब के थे लेकिन आपके खलीफा बहाउद्दीन जकरिया हनफी थे, आपके खलीफा बहाउद्दीन जकरिया जो है वो हनफी थे। तो ऐसे कई बुजुर्गों को आप देखेंगे कि उन मुर्शिदों का फिकी मजहब, फुरूई मजहब जो है तहकीक के हवाले से, अहकाम के हवाले से, फुरू के हवाले से फिकी मजाहिब मुख्तलिफ रहे, मुरीद के मुख्तलिफ रहे, तो फिकी मजाहिब मुख्तलिफ होने से कोई इश्काल लाजिम नहीं आता। असल चीज अकीदा होता है, असल चीज क्या होता है, बोले असल चीज अकीदा होता है। आइए गौसे आदम ने अपने मिंबर पर एक आयत पढ़ी 28वें पारे से, मुबश्शिरन बिरसूल यती मिन बादिही इस्मु अहमद। ये हुजूर गौसे आजम ने यह मुबारक आयत की तिलावत फरमाई कि जिसमें हजरत ईसा ने बिशारत अता फरमाई है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने बिशारत अता फरमाई है कि बेशक मुबश्शिरन, मैं बिशारत देता हूं, बिरसूल ऐसे अजीज रसूम की, यती मिन बादी जो मेरे बाद आएंगे, इस्मु अहमद जिनका नाम अहमद होगा। मिलाद में हम ये आयतें पढ़ते हैं ना, है ये गौसे आजम ने अपने मिंबर पर पढ़ी आयत, कहें सुभान अल्लाह, मुबश्शिरन बिरसूल यती मिन बादी इस्मु अहमद। गौसे आजम ने आयत मिंबर पर पढ़ी है, और इस मिंबर पर पढ़ने के बाद बाजतुल असरार, वक्त नहीं मेरे पास, सिर्फ मैं उर्दू तर्जुमा करके निकल जाता हूं, वरना उसमें चंद जुज जो है अरबी इबारात के जहां जरूरी होंगे उसको मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। गौसे आजम ने इस आयत को पढ़ने के बाद तकरीर क्या की है, अल्लामा सैयद नूरुद्दीन शतनोफी रहमत लिखते हैं कि गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र मुबारक करते हुए इस आयत करीमा को पढ़ा और फिर इशारा फरमाया कि जब नूर के माबत के मकीनों के दिमाग इस इत्र इन्नी खालिकुन बशरम मिन तीन के मट्टी से अल्लाह रब्बुल आलमीन एक बशर को पैदा करने वाला है खुशबूदार हुए, मलकूत आला ने इन्नी जाइरुन फिल अर्दे खलीफा के अनवार से रोशन हुए, तो खुद से अशरफ के माबत के रहबनों ने दरवेशों से कहा गया कि मैंने इसको बार बार कर दिया है, और नफख तो फिर मिर रूही और
वकफू लहु साजिदीन के जुमरों से और असहाब तस्नी के हिशाम में मट्टी मुश्क की गई और हजरत आदम ने इन अल्लाह हस्तफा को कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको चुन लिया है उस उरूसी और मुस्तफा वाले और बुलंदी वाले जोड़े से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको मुजय्यन फरमाया। फरिश्तों ने इस नूर को वनफख्तु फी मिन रूही की रोशनी के बायस इसे सजदा किया। अब ऊपर से आ रहे हैं सरकार की तरफ। हजरत मूसा ने बुलबुल को खूबसूरत शीरी आवाज में ये गाते हुए सुना इन्नी अनल्लाह, तो इन्हीं इस साकी की मोहब्बत हो गई जिसने इन अल्लाह हस्तफा और दिगर प्यालों से इन्हें प्यारी और मीठी शराबन तहूरा पिलाई थी जिसके सबब तूर के किनारे शीशे चले गए थे तो पहाड़ के नीचे अतराफ के लिपटे गए थे। चुनांचे हजरत मूसा साकी के दीदार के इश्तियाक में इसी मुकद्दस वादी में दरख्त के नीचे ठहर गए। तब शुक्र के नशे में इनके पहलू में हरकत दी गई। कसरत शौक से साकी की मोहब्बत के वर्क पर अपने मोहब्बत से ये हर्फ लिखे हुए रब्बी अरनी, ए रब मैं तुझे देखना चाहता हूँ। बस कलम ने इनके हाथ में पलटा खाया और लिखा लन तरानी, तू हमें हमेशा नहीं, तू हमें कभी नहीं देख सकता। फिर इसकी आंख के लिए चमकता हुआ नूर रोशन हुआ तो पहाड़ जन्नत का बाग बन गया और आग बिल्कुल नहीं थी जिसे देखकर मूसा बेहोश हो गए थे। जबकि वो होश में आए तो अर्ज किया सुभानका तुब तो इले। हजरत मूसा को जब इनकी दौलत मिल गई तो इनसे कहा गया ए मूसा अब रिसालत का कलम इसके मालिक के सुपुर्द कर दो कि जो तमाम जहानों का पालने वाला है। पूछा गया कि वो कलम किसके सुपुर्द किया जाए, फरमाया उसके सुपुर्द कर दो कि जो अपने झूले के अंदर बातें करेगा। यानी गौसे आदम देखे हुजूर तक कैसे पहुंच रहे हैं, पहले हजरत आदम का जिक्र किया, हजरत मूसा की तरफ आए और अब हजरत मूसा से कोहे तूर का वाकया बयान करने के बाद कहते हैं कि फिर रब ने कहा ऐ मूसा इस कलम को उसके सुपुर्द कर दो जो अपने झूले में बोलेगा। और वो कौन है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, और वो तौहीद में किताब लिखेगा इन्नी अब्दुल्लाह और अपनी रिसालत के सहीफों में ये सतर लिख देगा मुबश्शिरन बिरसूल याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, और उस रसूल के शर्फ का ताज ये आयत है सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। जब नूर अहमदी की शुआओं में, ये गौसे आज़म के अल्फाज सुने आप, जब नूर अहमदी की शुआओं में मजीद अनवार दाखिल हुए तो कुदस के माबत के दरवेश इस जमाल को देखने के लिए निकले जो इस आयत वमा यंतिकु अनिल हवा के साहिबो मालिक हैं। फिर इनसे फरमाया गया ए सैयदुल वजूद, ए सैयदुल वजूद शबे मेराज आपको तूरे नूरानी से रफरफ है और आपकी वादी मुकद्दस काबा कौसैन है और वो बुलबुल जो तेरी तरफ रुजू करेगी वो बहुत ही खुश आवाज है। फाउहा इला अब्दिही मा औहा, मूसा का मतलूब तेरे लिए जाहिर हुआ है। यानी मूसा, गौसे आदम कहते हैं मूसा तालिब थे, मतलूब रब की जात थी। तो गौसे आदम कितने खूबसूरत अंदाज में और कितनी आयतों को उस फलसफे में लेते हुए शाह फरमाते हैं कि ए महबूब ए सैयदुल वजूद मूसा का मतलूब तेरे लिए जाहिर है और साथ ही ये मुजदा भी मिला मा जागल बसरो व मा तगा, तुम अंबिया के दीवान में हर्फ आखिर के तौर पर लिख दी गए हो, तुम अंबिया के दीवान में हर्फ आखिर के तौर पर लिख दिए गए हो, तुम इस फरमान में सबसे बड़ी सतर हो सुभान अल्लाह जिसमें लिखा गया है तिलक रसूल फद्दलना बादहुम अला बाद, इस रसूल अजीम की कदर मंजिलत की खिलअतों में से एक खिलअत फकद रहा मिन आयत रब्बिहिल कुबरा है। ए रसूल तेरी जबीन वजूद के शर्फ के लिए ऐसा ताज बनाया गया है कि इससे पहले ऐसा ताज किसी के लिए नहीं बनाया गया। ये मेरी तकरीर नहीं, गौसे आजम की तकरीर पढ़ के सुना रहा हूं। बोलो सुना, आपको लगता नहीं आला हजरत बातें कर रहे हैं? मुझे बताओ इस अकीदे से लगता नहीं कि आला हजरत बातें कर रहे हैं? तो आला हजरत ने वही बातें की हैं जो गौसे आजम ने की है। तो आप गौसे आजम देखिए हुजूर अलैहिस्सलाम के लिए जो जुमला इरशाद फरमाते हैं ए रसूल तेरी जबीन वजूद के शर्फ के लिए ऐसा ताज बनाया गया कि इससे पहले ऐसा ताज कभी नहीं बनाया गया था, तमाम अंबिया में से कोई भी असरा भी अब्दी लैला के इज्जो शर्फ पर कादिर न हुआ और ना ही किसी ने काबा कौसैन की हवा पाई है और ना ही किसी को बिल मुशाफा कहा गया अस्सलामु अलैकुम अय्युहन नबीयो। फरमाए मुस्तफा आपके अलावा किसी को अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी से खिताब नहीं किया गया। आगे सुनिए गौसे आजम क्या कहते हैं, और तमाम अंबिया औ अदना के हिजाब के पीछे रहे, सारे अंबिया औ अदना के हिजाब के पीछे रहे,
जो कुरान कहता है ना दना फतदल्ला फकान काब कौसैन औ अदना, महबूब अपने रब से करीब हुए दो कौसैन की तरह औ अदना बल्कि उससे भी ज्यादा करीब हो गए। तो हजरत गौसे आदम अपने मुरीदों को अकीदा देते हुए इरशाद फरमाते हैं कि रसूल करीम की जात कैसी है, और तमाम अंबिया औ अदना के हिजाब के पीछे रहे, सिर्फ दना फतदल्ला का मालिक ही आगे बढ़ा। ऐ मौजूदात की खलाते पोश दुल्हने दिखाई गई, जिन्हें देखा तो सही लेकिन इनकी तरफ आपने इल्तिफात और तवज्जो न फरमाई, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको वो दिखाया कि जो ना किसी आंखों ने देखा था न किसी आंख ने सुना था, अदब लिहाज रखा, ये वादी ये मुकद्दस है, फिर कहां है मूसा, ये रूहे कुदस है, कहां है ईसा, ये तो ठंडे शराब तहूर में नहलाए गए हैं, फिर कहां है अय्यूब। अकलों ने गैब के मैदानों में कितना सफर किया है, हाय हाय गौसे आदम के जुमले सुने, अकलों ने गैब के मैदानों में कितना सफर किया है, और बुलंद बागों की तरफ अपनी हाजतों के घोंसलों से अफकार के कितने परिंदे उड़ाए हैं, और इन आला और अशरफ हवाओं की ख्वाहिशमंद हैं, और इस रोशन बाग की खुशबू की तमा करते हैं, वो समंदर के हर भंवर में घुसने की कोशिश करते हैं मगर अपने मतलूब को हासिल करने का कोई रास्ता नहीं पाता, तब अपनी मारिफतों को जबानों से बज़बान एतराफ पुकारा, ए खातिमे रसूल, ए जिस पर नबूवत खत्म कर दी गई, आप ही है रूहे कुदस, आप ही है रूहे कुदस, आप ही वजूद के जिस्म की रूह है, आप मौजूदात के बाग में दाखिल हुए हैं, आप दोनों जहानों की जिंदगी का ऐन है, आप मशाम रूह पर वही के दुर्र यतीम हुए हैं, आपकी तरफ जात कदीम से मेहरबानियों की हवाएं चली हैं, और कदर का हार आपका झंडा है, वल सौफ युती का रब्बू का फतरदा आपका ताज है। ये गौसे आदम मुस्तफा करीम का मिलाद पढ़ते हैं, बोले सुभान अल्लाह, गौसे आदम मुस्तफा करीम का क्या करते हैं, हजरत गिरामी अंदाजा लगाइए, ये तकरीर ऐसी नहीं जैसे कोई सुन्नी बुजुर्ग ही कर रहा हो, गौसे आदम हमारे बुजुर्गों के बुजुर्ग हैं, लेकिन मैं कहता हूं ऐसी तर्ज और हुजूर के लिए ऐसे जुमले सुनियों के ला कहीं सुने तुमने, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बोली भी वही मिली है जो हुजूर गौसे आजम की बोली थी। अब आइए चंद अकीदे छोटे से मैं पेश करता हूं आपके सामने वजाहत के साथ, दो चंद चंद लाइनों के हैं। गौसे आजम से सवाल किया गया कि शेख उस वक्त तक शेख नहीं हो सकता जब तक कि वो छोटे काफ से बड़े काफ की मारिफत हासिल ना करे, यानी काफ से कौफ तक ना पहुंचे, पानी दीजिएगा, काफ से मिलकर कहें काफ से कौफ तक ना पहुंचे, इसका क्या मतलब है। गौसे आजम से किसी मुरीद ने पूछा, मिलकर कहें काफ से कौफ तक, जब तक शेख ना पहुंचे, पीर जब तक, शेख जब तक काफ से काफ तक ना पहुंचे, उस शेख को मारिफत खुदावंदी नहीं मिल सकती। पूछा गया हुजूर ये क्या मुराद है, आज ये वाबी हुजूर के इल्मे गैब पर मुनाजरे करते हैं, गौसे आजम खुद क्या बताते हैं कि मेरे तरबियती याफ्ता जो शेख हैं वो काफ से काफ तक पहुंचे हुए हैं। पूछा गया हुजूर ये काफ से काफ तक पहुंचना है क्या, हुजूर सीधे गौसे आजम क्या कहते हैं इसके बारे में, जवाब क्या देते हैं, इमाम नूरुद्दीन शतनूफी बाजुतुल असरार में लिख रहे हैं, आवाज नहीं आई, ऐसे अकीदे मैं तुम्हें मुफ्त में दे रहा हूं, तुम सुभान अल्लाह भी नहीं कह सकते। काफ से काफ क्या होता है, लोग हुजूर के इल्म पर मुनाजरे करते हैं ना, अब उनको शर्म आ जानी चाहिए और तौबा कर लेना चाहिए कि गौसे आजम ने अकीदा क्या दिया है। इरशाद फरमाते हैं काफ से काफ क्या है, हजरत शेख मुहिद्दीन से गौसे आजम फरमाते हैं बाजतुल असरार में काफ और काफ क्या है, तो इरशाद फरमाया अल्लाह ताला कौनैन की हर चीज को, छोटे काफ से कौनैन मुराद है, छोटे काफ से कौन ऐन मुराद है। तो गौसे आजम से पूछा गया कि हुजूर ये आपकी जुबान से अक्सर हम सुनते हैं कि वही कामिल शेख है जो छोटे काफ से बड़े काफ तक पहुंचा हो, जिसका सफर छोटे काफ से शुरू और बड़े काफ पर खत्म हो, और जिसे दोनों काफों के दरमियान, काफ और काफ के दरमियान की मंजिल मिल गई, वो शेख कामिल हो गया, वो शेख है। तो जिस शेख को कामिल होने के लिए दो काफ की मंजिल चाहिए, तो रसूल आजम तो तमाम नबियों में कामिल है, तो आपकी मंजिलें कैसी होगी। अब जरा सुनिए वो छोटे काफ और बड़े काफ के दरमियान की मंजिलें क्या है। गौसे आजम फरमाते हैं कि छोटे काफ और बड़े काफ क्या है, इरशाद फरमाया
अल्लाह ताला कौनैन की हर चीज को, शेख छोटे काफ और बड़े काफ को किस तरह पाता है, फरमा अल्लाह ताला कौनैन की हर चीज को, छोटे काफ से कौनैन, तो अल्लाह ताला कौनैन की हर चीज को उसकी इब्तिदाए पैदाइश की तखलीक से, तवज्जो है, इब्तिदाए गौसे आजम देखें वलियों के लिए अकीदा क्या बताते हैं कि वलियों में जो शेख होता है ना तो उसका इल्म कितना होता है, फरमा तो वो होता है जो छोटे काफ से चलता है बड़े काफ तक, बोलो सुभान अल्लाह। गौसे आजम कहते हैं हमारे दरबार में जो औलिया होते हैं ना उनका सफर छोटे काफ से बड़े काफ तक होता है, छोटे काफ से बड़े काफ तक होता है, और जो दरमियान में लटक गया वो शेख नहीं होता, और जो इस काफ के करीब ना आया वो भी शेख नहीं होता। तो गौसे आजम के नजदीक शेख कामिल के लिए जिन उलूम का होना जरूरी है वो देखिए, तो वो रसूलुल्लाह के लिए कैसा इल्म मानते होंगे, वो शेख के लिए जो इल्म मानते, देखिए बाजू को सलाम में फरमाते अल्लाह ताला कौनैन की हर चीज को उसकी इब्तिदा की तखलीक से जो कुन से हुई है लेकर उस मकाम तक कि जब कहा जाएगा वकीफूहुम इन्नहुम मसूलून, और उनको ठहराओ बेशक उनसे पूछा जाएगा, यानी कयामत के कयामत तक पर मुत्तले ना हो जाए। समझे आप, गौसे आजम से सवाल हुआ है कि शेख कामिल कौन है और किस शेख को मारिफत मिलती है, गौसे आजम फरमाते वो शेख कामिल है जो छोटे काफ से बड़े काफ तक पहुंचा हो। पूछा हुजूर ये छोटे काफ और बड़े काफ का क्या राज है, फरमाया जब से दुनिया बनी है जब तक खत्म होगी इन तमाम का इन जिस वली को दिया जाता है वो शेख कामिल होता है। ये तो हुजूर अपने नीचे के लोगों को बता रहे हैं, तो गौसे आजम का इल्म कैसा होगा और गौसे आजम रसूलुल्लाह के इल्म गैब को कैसे मानते हो। अब वो कहां गई वो फिरकियां और कहां गए वो दुनिया के वो जोकर और वो मुक्तदे के जो अपने आप को बड़ा हिटलर और मुनाजिर और अपने आप को बड़ा सही अकीदा कहते थे, गौसे आजम के नजदीक तो उनकी हैसियत गोया के किसी जानवर की भी नहीं रही, इसलिए कि गौसे आजम का अकीदा यह है कि वलियों को भी खुदा इतना इल्म गैब देता है कि जब से दुनिया बनी और खत्म होगी तो बताइए सरकार के इल्म गैब के गौसे आजम कैसे कायल होंगे। देखा सुनियो, लोग कहते हैं इमाम अहमद रजा की बयान की हुई चीजें हैं, ये चंद बातें मैंने इसलिए आपके सामने पेश की है, ये गौसे आजम की बयान की हुई है, किसकी है बोले, किसकी है। और आखिर में चंद बातें मैं आपकी खिदमत अर्ज कर देना चाहता हूं कि वक्त के इख्तसार के हवाले से एक चंद और हवाले आपकी खिदमत में रखना चाहता हूं, दुरूद पाक पढ़िएगा और खुदा रहा इन अकीदे को भूलिएगा मत, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के करम से आपको ऐसे ऐसे मराहिल में परवास कराएगी कि आप हैरान हो जाएंगे। आगोश रहमत में तरबियत के हवाले से गौसे आजम फरमाते हैं कि जब बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब हो जाता है तो उसकी शान क्या होती है। अल्लामा नूरुद्दीन शतरफी अलैहि रहमत फतुल गैब के अंदर गौसे आजम खुद अपनी मिंबर पर फरमाते हैं और अल्लामा सईद नूरुद्दीन शतरफी अलैहि रहमत भी फरमाते हैं कि गौसे आजम कुद्दस सिर्रुल अजीज ने कुरान की आयत पढ़ी, कजालिक लिनसरिफा अनहु सुआ वल फहशा इन्नहु मिन इबादिना अल मुखलसीन, कि हमने इस तरह किया ताकि हम इनसे बुराई और बेहयाई को दूर कर दें, बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से हैं। सूरह यूसुफ की आयत नंबर 24 की तिलावत गौसे आजम ने फरमाई कि कुछ बंदे ऐसे हैं जिन्हें खुदा ने फहश कामों से, जिन्हें खुदा ने बुराइयों से दूर कर दिया है और वह हमारे मुखलिसीन बंदों में से है। गौसे आजम से पूछा गया हुजूर ये कौन है, कहते हैं हुजूर ने गौसे आजम ने इस आयत की तफसीर करते हुए एक और गोया की आयत पढ़ी कि इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शैतान से कहा कि बेशक मेरे जो नेक बंदे हैं उन पर तेरा जोर नहीं चलता। अब गौसे आजम कहते हैं ए मिस्कीन ए मुखलिस बंदे, अल्लाह की मुराद और उसके भरोसे वाले बंदे यही है, ये अल्लाह के करीब के हुजरों में, गौर से सुनिए गौसे आजम का अकीदा, ये अल्लाह के करीब के हुजरों में परवरिश और तरबियत पाते हैं इसलिए शैतान इन तक पहुंच नहीं पाता। नीज जो बातें शरीयत में नापसंदीदा और मकरूह हैं वो ऐसे बंदे हैं कि जो उनकी जो बातें उनकी राह में नहीं आती, यानी गौसे आजम ये बताना चाहते हैं कि वली जो तकरीर करे वो अकीदा है खुशमुल्ला की बातों को ना माना कर, खुशमुल्ला की बातों को न माना कर। गौसे आजम कहते हैं ये वो लोग हैं जो खुदा के करीब के हुजरों में तरबियत पाते हैं, खुदा के कुर्ब के हुजरों में तरबियत पाते हैं। और हजरत गिरामी एक और नजरिया मैं आपकी खिदमत में यहां पर रखना चाहता हूं हुजूर गौसे आजम कुद्दस सिर्रुल अजीज का, कि आपने जो अपनी जात मुबारका के मुतल्लिक एक बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई है, इरशाद फरमाते हैं हुजूर गौसे आजम कि हजरत अल्लामा नूरुद्दीन शतनफी लिखते हैं कि हुजूर सैयद गौसे एक महफिल में हाल और काल
रुख्सत और अजीमत पर गुफ्तगू फरमा रहे थे। हाल क्या है, काल क्या है, रुख्सत क्या है, अजीमत क्या है, इस पर गुफ्तगू फरमा रहे थे। मजलिस में कारी साहब ने आपके सामने आयत तिलावत की, लिमन अल मुल्क अल्यौम, आज किसकी बादशाही है। ये सुनते ही हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुद्दुस अजीज खड़े हुए और गौसे आजम खड़े हुए, तो वहां मौजूद तमाम लोग भी आपकी जलाल तो एहतराम में खड़े हो गए। हजरत शेख ने सबको इशारा फरमाया कि तुम अपने हाल पर रहो, फिर इस जुमले की मुसलसल तकरार करते रहे कि कौन कहता है कि मेरा मुल्क है। तब अपने वक्त के एक बहुत ही सालेह और आबिद मुजाहिद बुजुर्ग शेख अहमद दारान ने कहा, मैं कहता हूं मेरा मुल्क है, इसलिए वो मेरे लिए है और इस मुल्क के लिए मुझ जैसा कोई नहीं। इस पर गौसे आजम ने एक जबरदस्त चीख मारी और फरमाया, ए अहमक और बेवकूफ, तू कब इसका था, वो मुल्क तेरा हो जाए, तू अपने इर्द गिर्द बलाओं तकालीफ को चक्कर लगाते हुए कब देखता है। क्या तूने इन बलाओं आफतों आजमाइशों को अपनी तरफ बुलाया है। ये सुनते ही शेख अहमद ने एक सख्त चीख मारी और अपने सियाह सौफ अपने कपड़ों को फाड़ दिया और जंगलों की तरफ भाग गए। इसी तरह ये वाकया भी है कि एक दिन कारी शरीफ मसूद बिन अमर हाशमी ने आपके सामने यह आयत तिलावत की, और सुनिए, नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक। जब यह आयत पढ़ी तो गौसे आजम ने फरमाया, ए मेरे गुलामों खामोश हो जाओ। फिर आपने चीख मारी और फरमाया, तुम कब तक ये कहोगे कि हम तेरी हम्द तकदीस के साथ तस्बीह करते हैं, और कब तक ये कहोगे कि हम तस्बीह करने वाले हैं और तकदीस बयान करने वाले हैं। तुमने अपने असरार अपने गैब जाहिर कर दिए, मगर हमने अपने असरार को पोशीदा रखा है। बस कुर्ब ने हमें फना कर दिया है, कुर्ब ने हमें फना कर दिया है, रब के दीदार ने हमें मार दिया है, और कौन है जो हमसे इबरत हासिल करे। फिर अपने आप और गौर सुनिए, फिर आपने अपना सर आसमान की तरफ उठाकर फरमाया, ऐ मेरे रब के फरिश्तों तुम आओ, ऐ मेरे रब के फरिश्तों तुम आओ और जान लो हमारी जो जमात है ये तुम्हारी जमात से अफजल है। क्या फरमा गौसे आजम ने बाजुकुल असरार में, ए अल्लाह के फरिश्तों आओ, हमारी जो जमात है ये तुम्हारी जमात से अफजल है। इसका मतलब, मैं अक्सर आपको तकरीर में कहा करता था ना कि मां के पेट में जो तकदीर लिखते हैं फरिश्ते, उससे बड़ा मेरा गौस है। आज दलील आ गई ना इसकी, आज दलील देखे बिल्कुल वाजे तौर पर आ गई, और गौसे आजम का नजरिया भी सामने आ गया कि गौसे आजम रजी अल्लाह तआला के नजदीक मुतलक फरिश्ते अफजल नहीं है, मुतलक फरिश्ते अफजल नहीं है। इंसानों में जो रसूल आए हैं वो फरिश्तों के रसूल से अफजल है, यानी जो इंसानों में रसूल आए हैं हजरत मूसा ईसा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फरिश्तों में जो रसूल आए हैं इजराइल मिकाइल जिब्राइल इसराफील, इनसे अफजल हैं। इसी तरह जो फरिश्तों में रसूल आए हैं उनका वो रुतबा नहीं जो इंसान में जो रसूल आए उनका है, इसी तरह जो हुजूर की उम्मती शर्फ और तखबे में है उनका रुतबा इन फरिश्तों से अफजल है। हां, जो गुनाहगार लोग हैं उनसे फरिश्ते अफजल है। अब गौसे आजम का अकीदा आप देखिए, और वो अहमक लोग जो कहते हैं कि जिब्राइल हुजूर के उस्ताद हैं माजल्ला, गौसे आजम कहते हैं, ए मेरे रब के फरिश्तों आओ हमारी बारगाह का तलाश करो, हम तुम्हें बताए, जान लो कि हमारी जो जमात है वो तुम्हारी जमात से अफजल है, हमारी जो जमात है वो तुम्हारी जमात से, बोलो तुम्हारी जमात से, तुम्हारी जमात से, हमारी जमात जो है वो अफजल है। हजरत गिरामी, ये चंद वो सूत्रे नजरियात थे जो मैंने आपकी खिदमत के अंदर अर्ज किए हैं, और गौसे आजम कुद्दुस सिर्रुल अजीज के फुतूल गैब के उस खुतबे को भी मैं आपकी खिदमत में रखकर आखिर में गौसे आजम की वो दुआ पढ़ता हूं जिसको सूफिया कहते हैं कि इस दुआ को पढ़कर अगर दुआ की जाए तो बड़ी बड़ी कठिन मराहिल जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन हल फरमाता है। और गौसे आजम अपने मुरीदों को इन्हीं दुआओं के जरिए तलखीन दुआ फरमाया करते थे। लेकिन उससे पहले एक बात बताऊं, फुतूल गैब में गौसे आजम कुद्दुसुल अजीज ने 40वां खुतबा जो दिया था उसमें आपने यही बात अपने मुरीदों को बताई थी कि वली बनना चाहते हो, मुखलिसीन में आना चाहते हो, जुमरा रूहानीन में आना चाहते हो। उन्होंने कहा हां, फरमा फिर चंद चीजों की जरूरत है। गौसे आजम क्या कहते हैं, चंद चीजों की, बोले चंद चीजों की, मेरे पास अभी इतने हवाले हैं कि वक्त मेरे पास नहीं, मुझे दूसरे जलसे में जाना है, वरना मैं आपके सामने नूर बशर का मसला, इख्तियार का मसला, इल्म गैब का मसला, मदद का मसला, ये तमाम मसाइल जो है मैं आपकी खिदमत में भी अर्ज करता, और हुजूर गौसे आजम कुद्दुस सिर्रुल अजीज की खुद फरमूदार और आपके नजरिया के हवाले से, लेकिन जिंदगी रही तो फिर किसी नशीस में हम इस मसले को जिक्र करेंगे और आपके सामने वाजे करेंगे।
लेकिन यह बात मैं आपको वाजे कर देना चाहता हूं कि अहले सुन्नत व जमात, वो नहीं अहले सुन्नत वल जमात। मैंने कहा वल जमात क्या होती है, ये वल जमात क्या होती है? जब तुम्हें ठोकना शुरू किया तो तुम अहले सुन्नत वल जमात हो गए, और जब तक तुम ये सिलसिला शुरू नहीं था तो तुम कभी इसको मारते, कभी उसको मारते, कभी बैंक लूटते। मैं कहता हूं अगर तुम अहले सुन्नत वल जमात हो या व जमात हो, तो फिर आओ अपना अकीदा गौसे आजम से साबित करो, अपना अकीदा बोले गौसे आजम से साबित करो। मेरे दोस्तों मौत एक वक्त आनी है, और वो वक्त अगर वफा का हो गया और आपने वफा से जान दे दी तो आपका बेड़ा पार हो गया। सुन्नी कहने लगे कि अरे अहले सुन्नत वल जमात के हम नारे देखते हैं। मैंने कहा अहले सुन्नत वल जमात बैनर पर लिखने से कोई नहीं हो जाता, गौसे आजम के अकीदे को अपनाने से होता है। ऐसे खाम खा कोई लिखने से पेंटर को 5 रुपए दे अहले सुन्नत वल जमात लिख दो, तो ऐसे लिखने से कोई अहले सुन्नत वल जमात नहीं होता। उसके लिए अकीदे मानने पड़ते हैं। जो हुजूर के मिलाद से चिड़े वो अहले सुन्नत नहीं हो सकता, जो बुजुर्गों के वसीले को शिर्क कहे वो अहले सुन्नत नहीं हो सकता, जो उनकी मजारों को बुतखाने से माजल्ला तशबीह दे वो अहले सुन्नत नहीं हो सकता, जो बुजुर्गों की शान पर जराह करे, जो हुजूर गौसे आजम की 11वीं से चिड़ जाए, जो हुजूर की नूरानियत पर शक करे, जो हुजूर के इल्म पर बकवास करे, वो सब कुछ हो सकता है, अहले सुन्नत नहीं हो सकता। अहले सुन्नत नहीं हो सकता। अहले सुन्नत वो हो सकता है जो इन बातों को कबूल करता है। गौसे आजम कुद्दस सिर्रुल अजीज अपने मुरीदों से कहते हैं वली बनना चाहते हो, ये नहीं 3 दिन चलो वली बन जाओगे। मैंने कहा ये ऐसे ऐसा मसला नहीं है कि 3 दिन जाओ और वली बन जाओ, ये बात नहीं है। एक बात मैं आप अर्ज कर दूं कि मेरे गौसे आजम का मर्तबा और मकाम क्या है। शेख अहमद कबीर रफाई के बारे में अशरफ अली थानवी लिखता है अशरफुल जवाब के अंदर, शेख अहमद कबीर रफाई रहमतुल्लाह अलैह के बारे में अशरफुल जवाब में थानवी लिखता है कि जिस वक्त आप आए हैं रसूलुल्लाह के दरबार पर, ये मौलवी जकरिया ने तबलीगी निसाब के अंदर इस चीज को लिखा, बाद में उन्होंने हवाला निकाला है, लेकिन अशरफुल जवाब के अंदर ये बात आज भी मौजूद है और ये मुसल्लम वाकई दिगर और किताबों के अंदर भी है। लेकिन आप सुनिए कि जब अहमद कबीर रफाई रजी अल्लाह तआला सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुंबद के सामने यानी मजार मुकद्दस के सामने जब आए, तो वहीं से आपने खड़े होकर कहा अस्सलामु अलैकुम या जद्दी, ए मेरे नाना आप पर सलाम हो। तो ये तमाम लोग लिखते हैं जिनके नाम मैं दोबारा रिपीट करके अपना टाइम नहीं खराब करना चाहता, इन तमाम लोगों ने इस बात को लिखा है कि जनाब दुनिया ने यह देखा कि मस्जिद नबवी में जितने लोग शामिल थे उन्होंने देखा कि कब्र मुकद्दस से हुजूर अलैहिस्सलाम का दस्ते पाक बार जाहिर हुआ, और आपके आपके यद पाक की रोशनी से मस्जिद पूरी मुनव्वर हो गई, और हजरत शेखुल इस्लाम शेखुल मशाइख गौसे आजम के दर के भिखारी अहमद कबीर रफाई आगे बढ़े और उन्होंने बोसा दिया, और दुनिया ने देखा कि गौसे आजम रजी अल्लाह तआला के दर के ये भिखारी है, गौसे आजम के ये मुरीद हैं, गौसे आजम से फैज लेने वाले हैं, जिन पर मुस्तफा इतने राजी है कि जिनके लिए हाथ निकाला और उन्होंने बोसा लिया, और सरकार इस्लाम ने अपने यदे पाक को दोबारा कब्र शरीफ में दाखिल फरमाया। अंदाजा लगाइए हजरात गिरामी, ये वो हकीकतें हैं जो बुजुर्गों ने अपनी किताबों के अंदर दर्ज की, और सीना बसीना ये बात आगे चली, और फरीक मुखालिफ ने भी अपनी किताबों के अंदर यह नकल किया। तो अंदाजा लगाइए गौसे आजम के मुरीदों के लिए कब्र से रसूलुल्लाह का हाथ जाहिर हो जाए, तो जब गौसे आजम ने जब खुद हाजिरी दी होगी तो शान क्या होगी। हम जैसे निकम्मे जाते हैं, कभी मीनारों में गुम हो जाते हैं, कभी जनाब जो है कि वह नक्श निगार कालीनों में गुम हो जाते हैं, ठंडी हवा में गुम हो जाते हैं, हमारी भी कई हाजिरी है कि तेरी दहशतों पे दिल मुझे क्यों ना आ आए। दिल फटता है उस वक्त कि जिसकी मोहब्बत को दिल में लेकर जाते हैं, वहां हम फिजाओं में उलझ जाते हैं, लेकिन यह भी बहुत बड़ा करम है कि हम उनके आस्थाने पर आते जाते हैं। हाजिरी तो इन लोगों की होती है अल्लाह अकबर के जो हाल की हाजिरी होती है, दुनिया की कोई रौनक इनके दिलों से तस्वुर मदीना और चेहरे मुस्तफा की उस खूबी और जात मुस्तफा की उस खुशबू से इनके मशाम को खाली नहीं कर सकता। आप अंदाजा लगाइए गौसे आजम के दर के भिखारी जिसने सबसे पहले गौसे आजम के सामने गर्दन झुकाने वालों में गर्दन झुकाने वाले जो है वो हजरत शेख अहमद कबीर रफाई है, इन पर हुजूर का इतना करम है, तो अंदाजा लगाइए गौसे आजम पर कितना करम है। तो गौसे आजम कहते मेरे मुरीदों वली बनना चाहते हो तो याद रखो ला तत्मा अंतद खुलाफ जुमरत रूहानी जीना, तुम उस वक्त तक वली नहीं बन सकते हद तक तुबादी व तुबाइन, जब तक चंद आदतें तुम अपने दिलों से ना निकाल दो, हसद को ना निकाल दो, बुग्ज को ना निकाल दो, रिया को ना निकाल दो। फरमाया मुरीद ने अर्ज की हुजूर अगर निकल गई तो क्या होगा, फरमाया निकल गई तो क्या हुआ, फरमा खुदा तुझे रूहानीन के जुमरे और जमात में शामिल करेगा। कर रूहानीन, अब सहाबा की जमात और रूहानीन की जमात, अब फर्क देखें रूहानीन की जमात और सहाबा की जमात,
और सहाबा की जमात से मैं आपके सामने अर्ज करूं, वक्त मेरे पास नहीं है, लेकिन एक बात करना चाहता हूं मैं आपके सामने। हुजूर गौसे आदम ने बाहजतुल असरार में और गुनियतुल तालिबीन में एक नई कई खुतबे लिखे हैं जिसमें आपने लिखा है कि सहाबा के इख्तलाफ को कभी जिक्र मत करो। गौसे आदम की तकरीरें सहाबा के इख्तलाफ को कभी जिक्र मत करो। और जो आयत सहाबा की शान में उतरी है मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मा वशिद्दाउल कुफार रहमाउ बैनहुम आखिर तक, ये गौसे आदम खुद पढ़ते थे और फरमाते थे यहां से हजरत अली हो, हजरत साद हो, हजरत तलहा हो, हजरत खालिद हो, हजरत साद हो, या हजरत अमीर माविया हो। अब जो कादरी होगा वो सैयदना अमीर माविया से चिड़ेगा तो वो खारजी होगा, वो राबजी होगा, वो कादरी नहीं हो सकता, वो कादरी नहीं हो सकता। सैयदना अमीर माविया के बारे में वक्त मेरे पास नहीं, वरना मैं बाजतुल असरार, आप बाजतुल असरार उठाकर देखिए, आप बोले तो तालिबीन उठाकर देखिए, गौसे आजम सैयदना अमीर माविया का नाम लेकर कहते थे कि अमीर माविया और अली का नाम लेकर कहते थे, इनका जिक्र अदब और तासीम से करो, ये सारे सहाबा में से हैं। अब अगर कोई हजरत अमीर माविया के लिए बुग्ज रखे और फिर कहे मैं सुन्नी हूं, मैं कादरी हूं, तो वो फ्रॉडी है, या तो उस तक अकीदा नहीं पहुंचा, अकीदा पहुंच गया है तो तौबा कर ले, और अगर पहुंचा है फिर भी हजरत अमीर माविया की गुस्ताखी करे तो वो ना कादरी है ना सुन्नी है, ना कादरी है। देखो कितना आसान हो गया हमारे लिए कि गौसे आदम को पढ़ते जाओ और अच्छे और बुरे में तमीज करते जाओ, इसीलिए ये तकारीर होती है। गौसे आदम से पूछा गया कि जब वली, जब बंदा रूहानीन के जुमरे में आ जाएगा तो क्या होगा, फरमाया जब आ जाएगा तो क्या होगा, कहा जब पहली सीढ़ी पर खड़ा होगा ना तो रब्बे करीम, कहा पता कैसे चलेगा मैं रूहानीन में आ गया हूं, कहता पता कैसे चलेगा, गौसे आदम से पूछा कि मैं वली हो गया हूं, एक सहाबा की जुमरा है जमात है और एक रूहानीन का जुमरा है, और गौसे आदम अपनी किताब में जगह जगह पर लिखा है कि जहां वलियों के यानी जो औलिया है इनकी इंतहा होती है वहां से नबूवत के शर्फ की इब्तिदा होती है। ये बाजतुल असरार में, वक्त मेरे पास नहीं वरना मैं इसको भी जिक्र करता, ये गौसे आजम ने अपनी तकारी में अपने मुरीदों को सिखाया कि वली नबी के बराबर नहीं होता, नबी से बड़ा नहीं होता, नबी से हजरत खिजर नबी है, हजरत खिजर नबी है। यह कहना कि हजरत खिजर वली थे और हजरत मूसा उनके पास गए और उनको ज्यादा इल्म था, उलमा ने इस चीज को कबूल नहीं किया, बल्कि फरमाया हजरत खजर नबी है, नबी नबी के पास जा रहा है नबी। और अहले सुन्नत का यकीदा है कि वली का रुतबा नबी से ज्यादा नहीं होता। गौसे आदम खुद फरमाते अपनी तकरीरों में कि जहां विलायत का शर्फ खत्म होता है तो वहीं में हकीकत में शर्फ नबूवत की इब्तिदा होती है। तो एक जुमरा रूहानीन है और एक जुमरा सहाबा है, तो सहाबा का क्या नजरिया होगा, हजरत अली का इल्म कैसा होगा, हजरत अबू बकर का इल्म कैसा होगा, हजरत उमर का इल्म कैसा होगा। गौसे आजम औलिया की जमात में जो शामिल होते हैं उनके बारे में फरमाते हैं, उनके मुरीद ने पूछा कि हुजूर जब बंदा अपने दिल को साफ कर ले तो क्या वो वलियों की जमात में आ जाएगा, फरमाया हाँ आ गया, कि उसे कैसे पता चलेगा कि मैं वलियों की जमात में आ गया हूं, तो गौसे आजम ने बतौर दलील जिक्र किया तो मनो अलसरार दुनिया थी, अल्लाह उसके सामने लोगों के दिलों को जाहिर कर देगा। बोले सुभान अल्लाह, तो मनो अलसरार दुनिया थे, गैबों से पर्दे हटा देगा, गैब उसके लिए मुशाहदे में हो जाएगा। फरमाया कि जो वलियों के जुमरों में आता है उसके लिए कोई गैब नहीं रहता, और फरमाए वो रद्द वाले का तकबीर खुदा उसको जन्नत वाला बना देगा कि वो अपनी जुबान से जिस चीज को कहे कुन तो वो हो जाएगी। आप अंदाजा लगाइए, गौसे आजम तो ये इख्तियारात वलियों की जमात वालों के लिए मान रहे हैं, इल्म गैब भी मान रहे हैं और कुन के इख्तियार भी मान रहे हैं। अब ये कितना बुरा इल्म होगा, ये कितनी बुरी तबलीग होगी, ये कितनी बुरी जमात होगी कि गौसे आजम जो उलूम और जो इख्तियार वलियों के लिए मान रहे हैं वो नबियों के लिए ना माने। तौबा तौबा, इसलिए हमें मुल्लाओं की तरफ नहीं जाना चाहिए, बल्कि आलिम रब्बानी जो इल्म अमल व एहसान का इम्तिजाज है गौसे आजम की तरफ आना चाहिए। किसकी तरफ आना चाहिए, बोलो किसकी तरफ आना चाहिए। और मजीद में आपको एक बात अर्ज कर दूं, तहकीक करते रहिएगा, शेख अब्दुल हक मुअद्दी से दिल्ली की किताब अखबारुल अखियार क्या है, गौसे आजम उसमें कहते हैं तुम मेरे वसीले से खुदा से दुआ किया करो, तो गौसे आजम की तकरीर है मेरे वसीले से। अब जो मुल्ला कहे कि वसीला रसूल का नहीं, गौसे आजम उसको कयामत की नहीं छोड़ेंगे, वो गौसे आजम के साय में आ सकता है, वो गौसे आजम के तर्ज में आ सकता है। गौसे आजम कहते हैं मेरे मुरीदों मेरे वसीले से दुआ करो, इसलिए आप उठाकर देखें अखबार अखियार, शाह अब्दुल हक मुअद्दी सिदलवी कोई छोटा शख्स नहीं है,
حق کا معیار ہے۔ شاہ عبد الحق محدث دہلوی آپ فرماتے ہیں کہ غوث آدم نے شاہ فرمایا میرے وسیلے سے دعا کیا کرو، اس لیے کہ جو دعائیں تم شیخ عبد القادر کے وسیلے سے کرو گے اسے خدا رد نہیں کرے گا۔ تو اندازہ لگائیے غوث آدم کے شرک سکھاتے تھے، معاذ اللہ تم بڑے موحد ہو گئے، توحیدی جماعت ہو گئی، پھر تمہیں جب دبایا جائے توحیدی جماعت۔ میں نے کہا بھائی پیرانے پیر تو ہم میں ایک ہی ہے غوث آدم ہے، اگر تم غوث آدم کے عقیدے نہیں ہو تو تمہارا پیرانے پیر تو درکنار تمہارا کوئی پیر بھی ہے؟ پیرانے پیر کہاں سے لاؤ گے؟ کوئی پیر بھی ہے؟ کوئی ایک ولی بھی ہے تمہارے پاس؟ نہ تمہارے پاس ولی ہے نہ امام الاولیاء ہے۔ الحمدللہ سنیوں کے پاس ولی بھی ہے اور پیرانے پیر بھی ہے، اور پیرانے پیر اپنے مریدوں کو عقیدہ دیتا ہے میرے وسیلے سے دعا کرو، میرے وسیلے سے۔ تو بتاؤ غوث آدم اپنے وسیلے سے دعا کی اجازت دیتے ہیں، ذات کا وسیلہ میرے وسیلے سے۔ تو پتا چلا یہ کہنا کہ غوث آدم حنبلی ہے تو ہم بھی حنبلی ہے اور وسیلہ شرک ہے، یہ فراڈ نہیں چلے گا۔ غوث آدم قدس سر العزیز کا وہی عقیدہ ہے جو امام احمد رضا نے ذکر فرمایا ہے، جو امام احمد رضا نے ذکر فرمایا ہے، اور یہ غوث آدم کے تصرفات اور مناقب ہے۔ آخر میں آئیے، بس اللہ ہمیں حق کو قبول کرنے کی توفیق دے۔ سو کی ایک بات ہے، سو کی ایک بات ہے، اللہ ہمیں حق کو قبول کرنے کی توفیق دے۔ غوث آدم فتوح الغیب میں کہتے ہیں بندہ جب خدا کے قریب ہوتا چلا جاتا نا، ہوتا چلا جاتا تو اللہ اس کو اپنے نام کا ایک ایک اسم کا مظہر بناتا چلا جاتا ہے۔ یہ غوث آدم کہتے ہیں ایک ایک اسم کا مظہر بنتا چلا جاتا ہے وہ، یہاں تک کہ وہ پھر رب کریم اس کو درجات میں بلند کر کے اپنے القدیر یعنی قدرت والا القدیر کا مظہر بناتا ہے۔ یہ غوث آدم فتوح الغیب میں منبر پر خطبہ دیتے ہوئے کہا ہے، اور فتوح الغیب وہ ہے جس کو ابن تیمیہ بھی قبول کرتا ہے۔ القدیر غوث آدم کہتے ہیں ایک مرتبہ ایسا آتا ہے کہ وہ سر کی چوٹی سے پاؤں کی ایڑی تک القدیر طاقت کی طاقت ہو جاتا ہے، بولو سبحان اللہ، قدرت کی قدرت ہو جاتا ہے۔ یہ کہہ کر جب غوث آدم آگے گئے تو شاہ عبد الحق محدث سے دہلوی رحمت قربان جاؤں، انہوں نے غوث آدم کی کتاب فتوح الغیب کی شرح لکھی ہے لیکن پوری کتاب میں نام کہیں نہیں لکھا۔ ان کے شاگردوں نے پوچھا کہ حضور آپ اپنا نام کیوں نہیں لکھتے؟ کہتے میری کیا اوقات کہ میں غوث پاک کی کتاب پر نام لکھوں، نہ شروع میں لکھا نہ آخر میں لکھا۔ فتوح الغیب کی فارسی میں شرح کی ہے، اور شرح کرتے وقت نیچے وضاحت کرتے ہیں کہ یہ جو شیخ نے فرمایا نا کہ ایک منزل ایسی آتی ہے کہ بندہ رب کریم کے اسم قدیر کا مظہر بن جاتا ہے، وہ خود لکھتے ہیں تم جانتے ہو الاسم القدیر کا مظہر کون ہے؟ تو شیخ عبدالحق صاحب لکھتے ہیں کہ وہ شیخ عبد القادر جیلانی خود ہی ہے، وہ شیخ عبد القادر جیلانی بولے خود ہی ہے۔ تو میرے دوستو ہمیں چاہیے کہ یہ جو نظریے ہیں ہم اس کو اپنائیں اور اس پر نظر رکھیں۔ کوئی کہے یار یہ ایسی باتیں ہیں، اس نے بھی مرنا ہے، اور کوئی کہے یہی باتیں ہیں، اس نے بھی جانا ہے۔ بس ہمارا کام تھا وما علینا الا البلاغ، آگے تک پہنچا دینا، آگے تک بتا دینا، اور دعا کرنا کہ یا اللہ ہمیں بھی ان اہل حق کے زمروں میں رکھے، آپ کو بھی رکھے۔ اللہم توفنا مع المسلمین، اللہ ان کے نقش قدم پر ہمیں موت دے، اور الحقنا بالصالحین، قیامت کے ساتھ ہمیں اللہ رب العالمین ان کے ساتھ جوڑے رکھے۔ اب اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیجئے اور غوث اعظم قدس سر العزیز کی اس دعا کے کلمات کو میں آپ کے سامنے دہراتا ہوں جس کو صوفیاء نے اپنے بڑا مجرب اور بڑا تریاق کہا، اور یہ کلمات بھی بہجت الاسرار کی وسط میں موجود ہے جو غوث اعظم قدس سر العزیز یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اور صوفیاء نے کہا یہ دعا بڑی مقبول اور معمول رہی ہے اور افادہ عام ہے۔ دعا کر لیجئے ایک دفعہ درود پاک پڑھ کے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا سیدی، اللہم ان العلم عندک وهو محجوب عنی وعالم امرا فاختاره لنفسی فقد فوضت الیک امری ورجوتک لفاقتی وفقری فارشدنی اللہم الى احب الامور الیک وارضاها عندک واحمدها عاقبۃ فانک تفعل ما تشاء بقدرتک انک علی کل شیء قدیر۔ مولا ہماری حاضری قبول فرما لے۔ غوث اعظم جو عبد القادر ہیں اور صفت القدیر کے مظہر ہیں، ان کے وسیلے سے دعا کرتے مولا ہمیں ہمارے بچوں کے ایمانوں کی حفاظت فرما۔ آج جو یوم حضور غوث اعظم کا کیا گیا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، جو حضرات تشریف لائے قبول فرما لے، جو ہم نے باتیں کی کسی پر تنقید کسی پر نشانہ مقصود نہ تھا مولا، ماں اپنے لیے ہدایت کے رہنما اصول غوث آدم کی ذات سے چننے تھے، یا اللہ ہمیں اس میں استفادے کی توفیق دے دے اور ہمیں استقامت کی توفیق دے دے۔
जो जो मौलाए करीम में महफिल सजाए हुए हैं, खत्म कादिया की शुरू सूरत में, खत्म ख्वाजगान की सूरत में, जिक्र गौसे आजम की सूरतों में, उनमें जिन जिन के तराने मकबूल हुए हैं और उनके तरानों के सदके हमारी बातों को भी मकबूल फरमा ले। मौलाए करीम कयामत तक हमारी पैदा होने वाली औलादों को औलिया की गुलामी में रख, तेरे महबूबों की गुलामी में रख, उन्हीं के नक्शे कदम पर हमें चलने की तौफीक अता फरमा। हमें दीन को हक समझ कर यकीन करने की और कबूल करने की तौफीक अता फरमा, और हमें सवाद आजम की इत्तेबा करने की तौफीक अता फरमा, उनके नक्श कदम पर चलने की हमें तौफीक मरहमत फरमा। वास्ता प्यारे का ऐसा हो जो सुन्नी मरे, यूं न फरमाए तेरे शाहिद के वो फागिर गया, अर्श पे धूमे मची वो मोमिने सालिह मिला, फर्श से मातम उठे बतैयबो ताहिर गया। आमीन या रब्बल आलमीन, बिजाह ताहा व यासीन अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम, وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين। आखिर में कबूलियत की नियत करते हुए और अल्लाह की रजा की नियत करते हुए, अल्लाह की रजा के लिए जो काम किया जाए उस पर अजर मिलता है, और उस अजर को बारगाह गौसियत की नजर करते हुए मिलकर एक दफा पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल। ये जो नजरियात बयान किए गए, खुदा रहा इसको आगे तक पहुंचाने की कोशिश करें। ये इस दिन का हासिल है, अल्लाह हमें तौफीक अता करे।